Yes, Dr. Thorelben, please post. Good afternoon, friends. I am Dr. Thorel Shah from Hanumanian Gurukul. A warm welcome to all doctors for the concluding session of Action Learning Workshop on Case Processing. We will pay tribute to our respective gurus whom we are indebted to. So we'll start with Guru Vandana. I invite Dr. Trupti for Guru Vandana. Over to Dr. Trupti. Good afternoon, friends. Let's start Guru Vandana with closed eyes. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwar, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave Namah, Tasmai Shri Gurave. Thank you, Dr. Trupti. Now we will start with the Hanumanian oath. On my honor, I swear that I shall practice the teachings of homeopathy and perform my duty. Render justice to my patients and help the sick whosoever comes to me for treatment. May the teachings of Master Hanuman inspire me. And may I have the strength for fulfillment of my mission. Thank you. Thank you very much. Yeah. Thank you, friends. Now, 2nd July is the death anniversary of our Master Hanuman. So, to commemorate his death anniversary, I request Dr. Kamlesh sir to say a few words on it. Over to you, sir. Good afternoon, everybody. Good afternoon, sir. Good afternoon. Master Dr. Samuel Hanuman, a name which gave a direction to the medical science. One who coined what is homeopathy and what is the term allopathy. Who gave the direction that how we require to treat the patients, and that is to every individual patient. So the first one that put across the idea that every patient requires a customized treatment because every patient suffers differently. At the same time, a man who put across the idea that it is not that the part only is affected, but that is a reflection, that is the end result of the suffering going on within the entire economy of a human being. So here, mind and body, everything that is affected. So this man who brought the idea and changed the dimension about looking at the disease, that is individualistic way of looking to the disease, and that is holistic way of looking to the disease. The concept that is law of similia that he brought to the people and had a lot of opposition from the entire medical science, but he stood against the storm and he continued his work without tiring up. He sacrificed a lot of things for us
and he took the therapeutic science to the level whereby the idea of dynamization that he put across a lot of things, his ability, if we see, he being a chemist, he being a literate person, he had the loss of a knowledge of so many languages, everything, whatever, that he was a complete package, if we see. And that particular man, the dynamization, the nano treatment, the nanoparticle treatment, which is now, which is used, he put it across about 2 centuries back, and he made us to understand that it is the cause. So many times you will not be able to find out, but from the effect, how will you trace down? You trace back the process, the disposition, and fundamental cause, the miasms. And then his entire experience he put down very honestly in the form of Organon, a clear-cut direction that anybody can follow and can practice. So there was no secrecy of his professional practice that we find out. So such an honest, such an open-minded person who worked for the mankind, and he took us from the material understanding of the disease to the dynamic understanding of the disease, to the extent of he introduced the terms vital forces. There are so many multiple things that a single man in one life who did, who worked as a pharmacist, as a mathematical man, as a therapeutic clinician, and he has brought out repertories, he wrote about the therapeutic science, he has given a lot of things and everything that was possible in his human life. His letters are open, his everything that he has never kept himself as a closed person. So that is why I can say Dr. Samuel Hahnemann, he rightly said that I have not lived in vain. Yes, sir, you have not lived in vain. And those who will follow your footstep will also not live in vain. So that is what we are here today to give it to our master, Dr. Samuel Hahnemann, who was born on 8th April 1975. He died physically on 2nd July 1843. And to give us a Dhanjali, we will have a silence, 1 minute silence, and then we'll rejoin again. Thank you very much, Master Dr. Samuel Hahnemann.
Thank you very much. A man who has showed us the way to the higher existence of our life. Following that, we focus only on the cure of the patient. We focus only on that, the guideline he has given. We begin our session today, whereby we have discussed the case. It was a great discussion, open discussion, frank discussion. So in that discussion, we had a good opportunity to have lots of different opinions about one case. And that opinions, the discussion was very frank. There was open-minded. And I am really thankful to all those participants who came forward and made this workshop successful. It was an experiment by itself that whether on the web can we have such an interactive workshop, but technically Dr. Pankaj Lakhani and the team member of the Honeyman and Gurukul made it possible. We know that on that day, it was almost 4 hours of a discussion. And so obviously, a lot had to be said, but there was not much of the time. A lot to be done, but there was not much of the energy, because without tea, how much can you continue further? But with the same spirit, the way we began, now we are here to have now share our views and have the open discussion about applied concepts, philosophy and principles of homeopathy. So this session is now open to the group members, and whatever we have further to say on the case with regards to our clarity and confusion, helping each other to develop the fellowship. We begin the session, and the session will remain with the focus of the case itself. Because in homeopathy, we have unlimited lot of things that can be discussed, but we have to respect the time again. So now session is yours to all the participants. So pehla question, can I ask? Yes. Disposition jo hai, disposition. उसको हमें कब यूज करना है और कब नहीं यूज करना है. फॉर एग्जाम्पल वी आर यूजिंग इन द क्रॉनिक डिसीज, बट इन द एक्यूट डिसीज इफ यू हैव द हिस्ट्री ऑफ द पेशेंट और द प्रीवियस केस टेकिंग ड्यूरिंग द एक्यूट सिचुएशन, उसको कब यूज करना है और कब यूज नहीं करना है दिस पोजीशन को. या दिस इज अ क्वेश्चन टू द ग्रुप मेंबर्स. सो ग्रुप मेंबर्स, you can share your views on this question. See, in the acute disease, when we find that there is a persistent of disposition qualities, then it becomes a part of the reaction to the acute illness.
and that individualizes the person. So that time we can use a disposition for helping us to understand the patient's suffering and also the prescription. Mm-hmm. Sir, I differ in this. Good afternoon, sir. Yes, if it's changed disposition, then we'll give importance to it. Otherwise, sensation, modality, location, these are the things like complete symptom is the totality of the symptom we'll take into consideration. Okay. So any other views? So what is first, we have to understand the meaning of disposition. Because both the participant who had said about disposition, they have a different of concept. The one said that the disposition who is which is coming repeatedly, and the other has said about the disposition which is changed. So first we have to understand what is actually disposition. Disposition is something which is personal attribute which have been combined and formulated disposition. So definitely it will come regularly, and that is why it make the disposition. The second is what the other participant said about the it is if it is changed. So probably disposition is the inner core which usually doesn't change, but the expression are changes of disposition. So what actually Dr. Pankaj has asked about the question is when to use and when not to use. So I believe that the disposition is the inner core. If we want to make a totality of a person as a whole. Yeah, Dr. Nero, if we come back to your initial definition. Hello, Nero. Yes, sir. You said initially, what is disposition? It is an attribute. If we can review it again, can you please repeat it? So disposition is a formulation of certain characteristic attribute combined together in a way that the disposition forms. And these are the attributes which are repeated. We go very slowly. So it is combined in a particular form. So what is that form? What is that particular way? You say in a particular way. So what is that particular way? So particular way means the which the person is behaving repeatedly, the same pattern are coming. Nirubhai, we go very step by step. So the behavior comes first or the disposition comes first? How do you divide the disposition and behavior? They are connected. Jagruti, when thoda, because Nirubhai is making formulation and is helping us with full advantage of it. The behavior are the outward expression, but the inner level, the core center, core level is always a central disposition. So yeah, it is. One minute. So behavior is the expression of the disposition, right? Yes, sir. So when behavior is the expression of disposition, so you said that the way behavior comes, that constitutes the disposition. So that is creating little confusion. Sir, we understand the disposition through the window of a behavior or repeated patterns. That is different thing. So now repeated pattern, that is what you are telling. Jagruti is also telling the repeated persistent feature. So somewhere you both are coming close. Now before coming to that, your point is attribute, character. What is attributes? Let us understand that. The attribute is the quality of the person, which we can visualize it when the person is under the stress. At that time, we behave in a certain way. And that is like a fixed pattern. So is it that attributes are understood
only in the disease or stressful condition? No, I'm not saying stressful condition, that you will express it. See, attribute, well, how will you see the attribute when there are some exciting factors are there? Otherwise, you can't come to know. Yeah, dancer. They are all hidden. Dancer dances. Singer sings. Yeah. So that is the attribute of the person, that dancing is the attribute of the person. Yeah. Means you need some stimulation. See, attributes are seen when there are stimulations. Either stimulations are from the environment or from within. If the stimulation is available, the person will start reacting to, responding to that stimulus. Okay, so, and that response has a specific pattern. And that is an attribute. Dr. Jagruti, the point you are connecting with Dr. Nirogai is that your point of attribute is related to the disease, not the health. That is what now I understand. Exciting factors, when you are talking about the expressions as per the situation. So, attributes, otherwise everybody is born with definite attributes. Attributes means something that is defining the basic quality. So, that is the attribute. Now, attribute can be during health. Attribute of during the disease you are talking. Attribute during the disease that you are talking of is the, now you are talking in terms of the tendencies of the person. If I am right, have I understood rightly, Nirobhai and Jagruti? Sir, I just want to correct, the attributes are available even in the health, no? That is exactly all of. But you are making a point of attribute during disease. That is what I said, that everybody is born with attributes. And attribute can be during health as well as in disease. Yeah, then it's right. Yeah. Right? Yes. Yeah, so yeah. What points Dr. Nirav said and what you are telling. So, Nidhavin, is it or you are comfortable with so far whatever we are deriving? So, dictionary says the meaning of attribute is a quality or feature regarded as a characteristic or inherent part of someone or something. So that is a characteristic which is with which person has been born. अरे भाई वही तो बात हम कर रहे हैं नीरज भाई, आप वापस स्क्वायर वन में जा रहे हो. Sir, can you explain it with an example? It will be easier for us. Sorry to interrupt. Basic quality of a person. Basic quality of a person with which a person is born. नीरज भाई. That is what we decided, discussed, that everybody is born with certain attributes. That is the person's characteristic features. And that is not necessary that person is sick. Person, so characteristics are, the attribute is a very general word. What is the attribute of the person? What is the attribute of this particular material? What is the attribute? So attribute is a character which is inherent, which is inborn, which is you can't separate it. Yes, so, sir. Agree. Yes, sir. Agree. Barabar hai na? So we are here focusing attribute of the sick person. So what is the attribute of the sick person? That is what we say. So characteristics aspect of the sick person. Abhi aapka example ki zarurat hai kya? Ki samajh aa gaya? Sir, can you explain it with quick case through? Yeah, just for example, irritation le lijiye ya anger le lijiye. I mean, aise kuch bataiye sir. Aap bhi to example khud hi to de rahe ho. Par aapko example chahiye. Ruko na thoda, shanti rakhte na. Okay sir, thank you. Hai na? Isiliye hai maine kya bola? Main koi example chhod ke nahi jana chahta hu. Ye do cheez diya enough hai. Do mein samajh lo. Do case diye unhone khali. तो अभी आप डिक्शनरी देखा ना एट्रीब्यूट के लिए नीरव भाई, व्हाट इज द डिक्शनरी मीनिंग ऑफ द डिस्पोजिशन? पंकज भाई, आपने बहुत जनरल सवाल छेड़ दिया. आपको केस के रिलेटेड काम करना था और सबको समुन्द्र में धकेल दिया. अभी देखो, डूब गए या तैर गए वो आपकी जिम्मेदारी है. अभी केस में सर आया था ना.
केस में तो सब आएगा, कुछ कौन सा चीज नहीं आया, केस रिलेटेड बात करनी थी। चलो अभी डिस्पोजिशन डिक्शनरी में जल्दी सर, अ पर्सन्स इनहेरेंट क्वालिटीज ऑफ माइंड एंड कैरेक्टर। नहीं आगे बढ़ो, डिस्पोजिशन पूरा नहीं आया, छोटी डिक्शनरी है, वेबस्टर में देखो। मैं पढ़ू सर ब्रिटिश, हाँ ऑक्सफोर्ड में से पढ़ता हूँ। पढ़ो। डिस्पोजिशन मीन्स अ पर्सन्स इनहेरेंट क्वालिटी ऑफ माइंड एंड कैरेक्टर। वही आ गया, अभी दूसरा आगे बोलो। सर सेकंड इज द वे इन विच समथिंग इज प्लेस्ड और अरेंज्ड स्पेशली इन रिलेशन टू अदर थिंग्स, सो द थिंग्स विच आर कंबाइंड एंड इट फॉर्म्स अ डिस्पोजिशन। और मीनिंग बोलो आगे sir, according to Webster, I'll just go through. It's given in 2-3 points. Definition of a disposition is a prevailing tendency, mood, or inclination. Nisha Benba Surko, sari dictionary yahan se alag ho jati hai. Webster aapko bata raha hai, it is a tendency, mood, or inclination. It is not only the character. Please repeat. Please repeat, yes. Sir. Yes, sir. It's a prevailing tendency, mood, or inclination. Another is given is temperamental makeup. The tendency of something to act in a certain manner under given circumstances. बस ये तीन बात आप समझ लो, that is homeopathy. क्योंकि वो जो पहले आप बता रहे थे ना, वो तो एट्रीब्यूट और डिस्पोजिशन का कैरेक्टरिस्टिक का मींस डेफिनेशन में कुछ बदला, देयर वाज नो चेंज एट ऑल। वी हैव एट्रीब्यूट्स एंड इन व्हेन द एट्रीब्यूट्स गेट कन्वर्टेड इनटू द डिस्पोजिशन और वी से लेटर ऑन व्हाट आर द एट्रीब्यूट्स ऑफ द डिस्पोजिशन। So attribute you use as an adjective or you use as a otherwise. आपको ये point ध्यान में आया? For attribute कभी थोड़ा side में रखो। So disposition is a tendency, propensity. It is a temperamental. Temperamental makeup and the tendency of something to act in a certain manner under the given circumstances. So it could be a compilation of the attributes. Attribute यानी characteristic, तो किसी का भी characteristic हो जाएगा. But उसका compilation in a certain way, a combination of the attribute in a certain. आपकी बात बराबर है. वो आप टोटलिटी में जा रही हो, बात बराबर एट्रीब्यूट मींस कैरेक्टरिस्टिक्स, बात खत्म वहीं पे खत्म हो गया। उसको फिर हम मल्टीपल चीज पे लेके जाएंगे। एट्रीब्यूट मींस व्हाट इज अ कैरेक्टर ऑफ द पर्सन, व्हाट इज अ कैरेक्टर ऑफ द पेशेंट, दैट बिकम्स अ डिस्पोजिशनल एट्रीब्यूट्स, अदरवाइज दैट बिकम्स इन द फर्स्ट इंस्टेंस इट बिकम्स द एट्रीब्यूट्स ऑफ द हेल्थ। ओके, सो नाउ just a moment, so dictionary mein ek baat aur likhi hai, predominant and prevailing propensity of the spirit. पढ़ा है बाहर, इट्स ओके, कुछ नहीं है। अच्छा सर, मे आई से समथिंग सर? एक मिनट मुझे, एक मिनट दे दीजिए जी सर। डिस्पोजिशन में वर्ड आता है डिश, ठीक है, डिश का मतलब क्या है? डिश इज, डिश इज नॉट, डिश इज नॉट एट ईज, दैट इज disease.
So disposition, that comes from Anglo-French disposer, from Latin disponere, means to arrange. When the arrangement does not remain, it is disarrangement, or it is disposition. The position is altered. Are you getting this point? The word is coming from that, that there is certain position, there is certain things which has to be in accordance, and that gives the harmony. Now, when it is not continuing that position, so that is disposition. So a person who is supposed to be in a particular manner, in a behavior, in his whatever the characteristics are given. So that person strikes balance as per that situation. The harmony comes because of the way person is having its own resources. Now, here is a disruption of the resources. It is the dismantle of the position. The dis word is very important. So it is disposition. Position is altered. And then when position is altered, obviously it produces a certain weakness. And that is why person develops the tendencies, propensities, susceptibility. Person becomes susceptible to, liable to, has the propensity to. So this position, when in our system things are not in its position, then everything is in the way to disharmony, lack of homeostasis, and that is why things are imbalanced. And so your immune system, the way it has to block, it cannot. Your hormonal, the way it has to control, it does not. Your neurological controls, everything is otherwise now not in the balance. Then what is the meaning of the word indisposition? Madam, wo pura alag cheez hai, wo hum jayenge. Wahan jana, wo disposition ke sath mix nahi karenge, kyunki indisposition ke liye aapko dawa nahi zarurat hai. Correction की ज़रूरत है। Indisposition, in means इसी में रहना, not in the position. You bring the patient back to the position. Just correct, things are over. Sir, in is quite contrary to the disposition, sir. Sorry. Indisposition. This indisposition is contrary to disposition. No. It is not way. Indisposition is something which can be corrected. Something is in. You bring him out. So, person no longer remains in that situation. So, okay. Indisposition, I eat outside, I have diarrhea, and I can correct myself if I have a capacity, you give the supportive line of treatment. With the assurance that again, I will not go for the Golgappa, Pani Puri. So that is indisposition. Indisposition, you correct the situation or you give the chance, there is a capacity of the system by itself to come back to the position. But in the disposition is the question which we are talking about, that it has now become the tendency. And that is why what is given in the C definition. In definition C, it is coming the tendency of something to act in a certain manner under given circumstances. Or circumstances, they say, yeah, automatically you start behaving in that manner. It means when it is a matter of the disposition, the control is minimal.
the Dr. Jagruti says about exciting factor, the moment the such circumstances come in front of me, I tend to behave automatically in that manner. That is my disposition. And I tend to behave in that manner because I am not in that position. It means I don't have the control to keep it in that position. Sir, dictionary meaning of indisposition is... It means if I am losing my calmness, it means I am not in capability of managing my calmness. And I go to the other state. So my control system is the problem. And that is why Hanuman said that disposition is important. The control system you can understand only through the disposition. And if person's disposition you have managed, you are bringing him back to the control system. Now his perception of the world is changing. And he can now take the right decision the way it should have been. Physically or mentally, systematically or organ-wise, tissue or cellular, or in total. So, but then when we say it is disposition, that means it is not in position. So, how is it that a person is healthy with the disposition? Because disposition is healthy. There in health and in disease. It is not healthy, Nishabhi. Right. So, this is why Hanuman said permanent cure is possible only if you deal with the fundamental cause. And fundamental cause that is giving rise to the weakness and which disposes things, and that is why person goes into disposition. Right. So either you are born with those weaknesses, or over a period of time, those areas become weak, which is your disposition, and that makes you sick whenever that situation arises, and you get stimulated by it. So here we talk about genetic load or inheritance, or you are talking about predisposition. Right. Okay. So now the point is, now we because Nirubhai wanted to define first what is disposition, then to go as per Dr. Jagruti or Dr. Sunita. Now Dr. Sunita is perfectly right. Madam, aapko salute karta hoon main. Aapne aphorism number 6 ko barabar pakda. Kaha pakda aapne? Hanuman ne ye kaha, anything beyond deviation, you take into consideration. Abhi barabar hai. Isiliye unhone bola morbid phenomena, accidents and symptoms. Now the point is, from when the deviation has taken place? Because deviation is immediate deviation and remote deviation. Meri baat samajh rahe? Kyunki ye logon ne jab point liya na, Sunita ji, Dr. Nisha ne point liya, are to humara deviation kahan se ho gaya hai? Till from the time we have taken the birth. Meri baat samjhe aap? Right. So that is why Dr. Hanuman brought the idea of latent sora. That there are so many things which are there, but which cannot be formulated in any particular condition or a disease or a pathology, or we can't say. Abhi mujhe suppose desire for salt hua. Desire for salt means without that I am uneasy. Liking ki baat nahi kar raha hun. I am talking about the longing and loathing. Love and hate. So if I have a love for a salt, and without that I am uneasy. If I have a love for open air, without that I am uneasy. But there is not something which has a name of the disease, or there is no pathy which can offer a treatment to that.
वे मैं बहुत सब नमक खाता हूँ, अच्छा ठीक नमक कम कर दो, लेकिन मेरे से रहा नहीं जाता है, तो उसकी कोई दवा नहीं है कि आप उसको रोको, अनलेस वी कम टू द होम्योपैथी. सो होम्योपैथी वी आर टेकिंग, दैट इज वाई इन अ क्रोनिक डिजीज और इवन इन सम एक्यूट डिजीज दैट डॉक्टर जागृति बेन सेड. Before coming to that point, the point is that in so many types, in acute disease also, one point that our totality may not be clear. Patient says all the symptoms of the disease and it is not possible to characterize it every time because of the situation of the patient, or there is no patient, disease is just in evolving state, so there is nothing much available. There is one thing definitely available, maybe prodrome. So there are so many windows open to characterize it. But if there are no windows open, then we understand all these things are happening in a person who is sensitive to cold and desire for salt. So we have no choice but to go for such remedies. Point number two. If we see the definition of Dr. Hahnemann, what has he said? It is an explosion of latent sora by the exciting factor. It means exciting factor is so strong that it awakens the sora. Or the underlying sora is so delicate, so sick, that even mild stimulation awakens it. But the point is, it awakens the latent sora, the underlying miasm. It means there was a miasm. Aapko ye pakad mein aaya? Miasm kaisa bhi tha, whether it was slumbering miasm, whether it is active miasm, whatever it is. But miasm was there. It means already propensity was there. It means already the weakness was there. So, and that is suddenly awakened. When sudden things happen, usually the reaction is also very violent. Simple thing. If you are sleeping and somebody wakes you up at 4 o'clock, then what is our state? A violent state. It is not very pure, say, Vita, what happened? You don't react like that. At that time, you don't say, hi, darling. You don't say that. So that is the point. That is why it is a slumbering. It is a latent. It is sleeping miasm. So it just comes out. So what comes out is what? Ultimately the fulminating sora that is coming out. Na? So now, is that not related with the fundamental cause and the disposition? So rather in such situation, the things will be accentuated. It will not be something new coming up. Another point is what, as per the definition, as per the circumstance, means my all the dispositional feature will not be available or activated at all the point of time because the circumstances are not activating them. I never knew my this side of the personality because that situation demanded and my potential was stirred up and I came up in that manner. Is that not happening, Tariq ji? So many times I say to somebody, maine aapko aisa to nahi socha tha. अरे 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 ये क्या नया बिहेवियर करने लगे हो. सो ऑल दोस थिंग्स आर कमिंग अप बिकॉज़ द सिचुएशन ब्रिंग आउट दोस थिंग्स. अभी हम लोग शांति से बैठे हैं, मेरे में जो फियर का न्यूक्लियस है विच माइट नॉट हैव सो फार एक्टिव बट नाउ द सिचुएशन द थ्रेट कम्स इन द मैनर दैट माय फियर बिकम्स वेरी एक्टिव. द पॉइंट इज
whether that requires to be treated or not, that Jagruti Ben said, if it is persistently remaining. Because fear, anger, every and sadness, all these features are inbuilt features of every human being physiologically. So every time grief is not to be treated, but grief which does not physiologically subside by itself, it means person has that melancholic nucleus, person has that nucleus of sadness, depressive nucleus, and then we need to treat that person. So that is why deviation is the first thing, Sunita ji, that to be considered. But with this deviation, what are the other features also continue? That we require to see. The same thing you have seen in case of gastritis of Dr. Hahnemann, Bryonia case. That acute fulminating picture has been taken up. But passionate and disposed to anger is not thrown out. Because that supports. Hai na? Ye acute jo picture aaya na, wo to that is like flame. Flame steady hoti hai kya? Flame to hai na? कैसी होती है सो दैट इज नॉट समथिंग स्टेबल व्हाट इज स्टेबल इन द फायर द बेस ऑफ द फायर इज स्टेबल सो द डिस्पोजिशन इज देयर इन द बेस एंड दैट फल्मिनेशन इज बेस्ड ऑन द एक्साइटेशन एंड दैट एक्साइटेशन इज बिकॉज दैट वायलेंट रिएक्शन वेयर पर्सन हैज लॉस्ट द बैलेंस. And then he takes the control. So disposition is always the key for every case, unless person is completely masked and not allowed to present. So I hope Pankaj bhai, that gives you the answer. Yes, or anybody wants to, you want to add something to this? Okay. Sir, I have a question, sir. As you are saying, the disposition is there all the time. So many times in our practice, we are giving acutes, right? Like pulsatilla or arsenic or a stroke, whatever it may be. And then we follow it by our depicting constitutional wrong. So actually, I think that is our fallacy then in that case. Right. The way you are saying. Absolutely right. You are absolutely right. Absolutely right. I'm just re-examining myself. Absolutely right. Dr. Jagruti, absolutely right. This happened many years back. My practice was not different the way what you are talking. And many years back, it happened that in the case of Calcutta Falls, a patient came with rhinorrhea, increased thirst, and there was some exposure to rain or cold, I don't remember exactly. And I was just about to prescribe Rustox. And Rustox-Calcarea relationship is known. And just before prescribing, I thought to take a reference of Calcarea first from hearing guiding symptom. And there, I came across similar picture of rhinorrhea, discharges, and other. So in that case, I prevented myself from Rustox and I gave the dose of Calcarea Falls and patient readily improved. So that is what the point is, that we do it. And another point, Hahnemann has never said in any situation acute remedy and a chronic remedy. He only said indicated remedy as per law of similia. He only said give homeopathic to the case, that's all. Yes. तो बांटते तो हम हैं, जैसे ये पूरी धरती को हमने बांट दिया, देश को बांट दिया, ये स्टेट वो स्टेट
स्टेट को बांट दिया, ये जिला वो जिला, ये सब जुड़ा है हमारी सहूलत के लिए. फॉर अवर कम्फर्ट वी हैव डन दैट. सो वाई शुड वी ब्रेक अ पेशेंट इनटू डिफरेंट पेसेस व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द होलिस्टिक अप्रोच. You said very rightly, Jagruti, and this insight will take us on the long way, and we should practice and see how it brings a difference in our. If your indicated remedy, so-called indicated remedy, if it is not working, and some other remedy is coming up in the acute, please revise the case. And so many times, to my surprise, I have found that the remedy which I gave is during that acute totality, that turned out actually the deeper remedy in the case. Very surprisingly. And my cases, which I was treating with deeper remedies, so-called deeper remedies, they started giving results with the remedies like Rustox and Bryonia. Arnica, aloe, such remedies started growing, treating chronic cases like diabetes and rheumatoid arthritis and a lot of other conditions. So, ye to sara mamla hamara mind ka hai. Anyone what is to be treated in the every individual case, make the essence of the disease, and that will take you to the remedy. Plus, yehi jo hamara last time discussion hua tha during the cilicia. Sir, may I interrupt? Sir, one thing. If the attribute, if we take as irritability, and when there is an exciting cause, if the person has tendency to get irritable, then we consider that as a disposition. Means attribute and disposition, how do we differentiate? Please follow. Suppose if the person has an attribute to irritability. Now, if there are exciting cause which has come up, or a situation or a circumstance. Dr. Toral, you are mixing up two things. When he has attribute to irritability, means what? You are telling that in invariably person will become irritated, na? Yes. So if invariably he is going to become irritated, then he is having a disposition of becoming irritation. Haan, right. फिर उसका फैक्टर क्या चाहिए? उसको फैक्टर ही नहीं चाहिए. In every situation where the factor is going to, most of the time is going to be like this. We all have one disposition. Paper pen लो और आप लिखो, लिखो सब लोग अभी का अभी लिखो. Everybody take a paper and pen and write down some of your behavior which is beyond your control. Or people frequently point out that अरे बार बार तू इतना चिल्ला लग गया, बार बार तू रोने क्यों बैठती है, बार बार तुम नेगेटिव बात क्यों करती है, बार बार तू हर चीज में एक्साइट क्यों हो जाती है. कुछ ना कुछ लोगों ने जो पॉइंट आउट किया, मैंने मैंने बोला ऑब्जर्वेशन ऑफ देयर अटेंडेंस एंड योर. तो ये जो बात होती है जो बार बार आप में हो जाती है ना, आप चाहते हो हुए भी उसको कंट्रोल नहीं कर पाते हो ना, उसको वो लिखो. श्रद्धा लिखा आपने? So sir, whatever points we have written for our dispositions now, if we repertorize that, we will be getting our remedies according to you. Yes, why not? खाली name of disposition से नहीं होता है. Now you have to characterize the disposition. When Hahnemann said passionate, and Hahnemann put it across as a disposed to anger, we took that as a general symptoms. General means vague symptoms. That is why they will not go primarily into the repertorization. Yes, sir. After specifying it. You have to specify it. Yes. So, आप specify करते जाओ. सर सर्कमस्टेंसेस को निकाल दिया, आदमी को निकाल दिया,
परिस्थिति को बदल दिया, आपने वर्किंग स्टाइल चेंज कर दिया, फिर भी वो आप में से नहीं जा रहा है, इसीलिए वो आपका डिस्पोजिशन है। यदि जा रहा है तो सुलो क्रोनिक है। ठीक है, सो नाउ we have any questions, any points regarding to this case? Sir, one more query. Where we were discussing about acute ke baad jo hum log we are repeating, as we say that we give the constitutional, as Dr. Jagriti and you were discussing, then why did Hahnemann state in 221 and 222 that after that acute phase is over, without wasting time, the antipsoriatic has to be given to complete the treatment for the cure? Barabar hai. Abhi aapne jo dawa nakki kiya usme ye antipsoriatic hoga to? Yeah, that is true, sir. To ho gaya na kaam aapka. Then it is a different matter. Are aap 18th century ki baat kar rahe ho, you are now in the 21st century. The knowledge, equipment, number of drugs, what you have, that old man worked with 9900 drugs. Right, sir. So that is the possibility why it happened. अभी तो उसको इसका काम ये करेगा, उसका काम वो करेगा ना। Right, sir. इसका मतलब ये तो नहीं है कि जब latent सोरा का explosion होता है और हमने उसके basis के ऊपर prescription किया और वो जो phase है वो चला गया, and after that we are giving deep acting medicine considering the disposition of the patient. Hey, Sunita ji, mujhe ye bolo, what is the definition of acute disease? Either it recovers by itself, yeah, or it ends into the death. The remedy which can prevent a person from dying, wo kitna deep hogi? Yeah, it should be quite deep. Bas khatam ho gaya. समझो तो वो इंसान जिस तरह से बात करता है ना, उसकी सारी बात आप सूक्ष्मता से हमें देखना है और आज की परिस्थिति में देखना है। आज हमारे पास जो इक्विपमेंट है, हमारे आज मैंने आपके 200 साल के बाद यह हाल है, हमारे 100 साल के बाद परिस्थिति डिफरेंट होगी। देयर मे बी अ वाइटल थर्मोमीटर टू मेजर द वाइटल फोर्स, वी डोंट नो। Sir, then yeah. in the Cairns Materia Medica, number of drugs he has mentioned the acute drug. So what meaning we give it to that? Madam ji, Dr. Kent बहुत smart थे ना, मानते हो ना, teacher से, तो teacher से ना, आप पल्सेटिला पढ़ो, पल्सेटिला पूरा उन्होंने describe करने के बाद पीछे क्या लिखा, पल्सेटिला can be useful for fibroids, polyps. It throws out the polyp from the uterus. अभी ये बोलो, pulsatilla यदि इतना deeper नहीं होता, तो कैसे वो करता वो? नहीं सर, I'm just saying that he has mentioned a number of drugs. कि each drug has got a acute phase and the chronic phase. अरे remedy. So then he's talking from what angle? उसकी भाषा में फंस रहे हो। वो बोलते हैं कि रेमेडी हैज द कैपेसिटी टू डील विथ ऑल द डिफरेंट सिचुएशंस, सो रेमेडी हैज द कैपेसिटी, रेमेडी डज नॉट बिकम एक्यूट एंड रेमेडी डज नॉट बिकम क्रोनिक, आप समझे ना? आप जब भी रोते थे ना मैडम, चिल्ला चिल्ला के जब भी रोते थे ना, तभी वही माँ थपा थपा के आपको सुलाती थी, शांत करती थी, है ना? और वही माँ आपको कभी भूख लगी, उससे हेडेक होता है, हेड पर दुखता है ना, तभी भी वही माँ आपको करती है ना, तो उसको पता है यहाँ मुझे कितना जल्दी काम करना है, उसको पता है यहाँ मुझे क्या काम करना है। सो द एप्लीकेशन ऑफ द रेमेडी यू आर चेंजिंग, रेमेडी इज अ टूल। अभी आप नाइफ, सुनीता जी नक्की करो, नाइफ से बटन लगाना है कि नाइफ से स्क्रू खोलना है? अभी होता आपके ऊपर है ना, ये तो टूल है भाई। The
just Dr. Toral had that question, no, about attributes. I just want to say that number of attributes they join in a certain way will develop a disposition. Just to make her understand, I'm just saying that. I say Ulta. Because it means the parts of the disposition are attributes. Like if you say the whole thing. Mathematically, कहीं ना कहीं बिठाना है इसलिए बोल रहे हैं. मैं ऐसे बोलता हूँ, every disposition expresses itself through certain attributes. खत्म हो गई बात. Okay. अब ऐसे देखो, ऐसे देखो, ये तो सब अपना खेल है. बराबर attribute और disposition में नहीं फंसना है वो ना. वो खाली सब टर्मिनोलॉजी से अभी टेम्परामेंट डिस्पोजिशन का डेफिनेशन में टेम्परामेंटल है तो क्या टेम्परामेंट अलग है डिस्पोजिशन कुछ अलग नहीं है एने मैंने बहुत सिंपल उसने डिस्पोजिशन बता दिया वेयर इज रिटन अबाउट ससेप्टिबिलिटी पर वही तो ससेप्टिबिलिटी है ना उसको हमने कैपेसिटी टू रिएक्ट कर दिया अरे कैपेसिटी टू रिएक्ट नहीं है ये तो कैपेसिटी टू गेट अफेक्टेड है ससेप्टिबिलिटी रिएक्शन तो सेकेंडरी आता है देन देयर इज नथिंग लाइक अ डिस्पोजिशन इन हेल्थ राइट देयर इज नथिंग लाइक अ डिस्पोजिशन इन हेल्थ दैट इज जस्ट एन अपेरेंट अंडरस्टैंडिंग हां तो देयर इज डोरमेंट स्टेट ऑफ हेल्थ डोरमेंट स्टेट ऑफ डिस्पोजिशन हो गया ना वो यूरेसेमिया हाई यूरिक एसिड विदाउट गाउट दैट इज गाउटी डायथिसिस यानी डिस्पोजिशन एक्टिव हो के आगे के स्टेशन पे चला गया डायथिसिस सर दैट इज जेनेटिक इनबिल्ट वो मैं वापस उसमें सब मैं नहीं जा रहा हूँ हम एक चीज से दूसरी दूसरी से तीसरी में जा रहे हैं क्यों जा रहे हैं व्हाई वी वांट टू गो ऑन अंडरस्टैंडिंग योर अंडरस्टैंडिंग हैज नो एंड एट द एंड क्या आ जाएगा अच्छा अभी कोई उदाहरण दे दो चलो बहुत अच्छा देखो आज ग्रुप इतना एक्टिव है कितनी अच्छी अच्छी बातें हो रही है कि हमारे ग्रुप का डिस्पोजिशन ध्यान में आ रहा है है ना और नीरू भाई हम आप शांत रहोगे तो हम कहीं पे भी नहीं पहुंच पाएंगे अच्छा और कोई सवाल है सर मुझे एक क्वेश्चन पूछना है सर हुआ है बोलो हाँ जब रेपर्टराइजेशन करने के बाद जब टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स फॉर्म करते हैं और 4-5 मेडिसिन जब आती है तो हमको ईच मेडिसिन मटेरिया मेडिका में से जाकर देखना है पहला फर्स्ट क्वेश्चन एंड सेकंड क्वेश्चन विच मटेरिया मेडिका बुक शुड वी रिफर फॉर दैट तो देखना है कि नहीं देखना है देखना है देखना है सवाल का जवाब मिल गया आपको और कौन सी मटेरिया मेडिका में कौन सी मटेरियल मटेरियल मेडिका है हमारे पास बहुत सारी है सर अरे बहुत सारी नहीं चाहिए ना एलन्स बोरिक अरे वो सब मटेरियल मेडिका है कि डिराइव्ड है अच्छा तो हेरिंग अरे हेरिंग भी मटेरियल मेडिका प्यूरा प्यूरा हां प्योर में जाओ ना सर मटेरियल मेडिका प्यूरा में सारी ड्रग्स नहीं दे रखी है बराबर है नंबर 1 हां जी तो दूसरी बुक कौन सी है कौन सी क्लार्क क्रॉनिक डिजीज है थियरी ऑफ क्रॉनिक डिजीज उसमें भी सारी दवाइयां नहीं दी कैसे देगा वो आदमी बेचारा मर गया तो एलन्स एनसाइक्लोपीडिया सर तो बाकी एलन्स एनसाइक्लोपीडिया तो बाकी बाकी की दवा कहां कहां किसने प्रूव किया है दैट यू हैव टू फाइंड आउट और ये जो प्रूविंग कहां दिया है जैसे शिव शंकर जी ने कहा एलन्स एनसाइक्लोपीडिया तो वहां प्रूवर का लिस्ट दिया है यस सर वैसे हेरिंग तो हेरिंग में प्रूवर का लिस्ट दिया है वैसे डेक एंड जेन यूजिस एंड डेक पैथोजेनेसिस
Yes, sir. उसमें दिया है प्रूविंग तो बहुत लोगों ने दिया है फॉरगॉटन प्रूविंग क्या नाम है स्टेफेंसन वो जूलियन ने कितना प्रूविंग दिया है प्रूविंग बहुत लोगों ने दिया है इट इज हाउ विल यू रीड इट दैट इज इम्पोर्टेंट इसीलिए हैनेमैन का पहले मटेरियल का पूरा पढ़ना शुरू करो प्रीफेस पढ़ो और प्रीफेस पढ़ने के बाद प्रीएम्बल पढ़ो प्रीएम्बल के बाद उसका कॉमेंट्री पढ़ो उसके बाद हर रेमेडी के पहले इनिशियल पार्ट जो दिया है फिर मटेरियमेडी का पढ़ो इनिशियल पार्ट दो चार रेमेडी का पढ़ के समझो कि वो एक्चुअली हर इनिशियल पार्ट में क्या कहना चाहता है उसका क्या इंपॉर्टेंस है मार्क्स और क्या दिया है उसने ओरम मेट में क्या दिया है वो सारा चीज पढ़ के हमें समझ में आएगा एग्जैक्टली उसने होम्योपैथी को कैसे डिफाइन किया है हम आज अपने हिसाब से कुछ भी डिफाइन करने लगे हैं क्योंकि हमने ये सारा मटेरियल पढ़ा नहीं है उसकी जरूरत नहीं है या कभी करिकुलम में आया नहीं है डिराइव्ड किसी ने बोल दिया मैंने पूरा सीखा मेरे सर ने पढ़ा होगा ना दौड़े सर ने बोल दिया अभी आज मुझे आप सुन रहे हो तो आप क्या बोलोगे मैंने बोल दिया ना आप क्यों करोगे यू विल जस्ट टेक इट फ्रॉम मी सो माई डिस्क्लेमर इज Whatever I am telling, don't consider it as a right. Please take it at your own responsibility and risk. It is your, I don't claim that what I am talking is perfect and the right thing. Please check the data by your own self from all the source books. At the most, I will give you the source book. But it is your duty to put your own self into the pain of exploration. मैं हैनेमैन को मैं कैसे बोल सकता हूँ हैनेमैन खुद जब भी बोल रहा है उसको मैं कैसे बोल सकता हूँ so I don't want to put my version to what he has said. I can only say यहाँ ये दिया है यहाँ ये दिया है यहाँ ये दिया अभी पॉइंट आप कनेक्ट करो राजेश भाई बराबर से May I, sir? Good afternoon, sir. If there is a person who's in her childhood, she is very timid and docile and a calm person, but after a lot of shocks or whatever conditions in her life, she becomes a volatile or angered person, irritable person, then what is her basic disposition in this case? एक बहुत अच्छा एग्जांपल ऑर्गेनॉन में डॉक्टर हैनेमैन ने दिया है कि पर्सन हु इज टिमिड एंग्जियस काम आफ्टर ड्यूरिंग द मेडिसिन कम्स बैक टू हिज ओरिजिनल स्टेट ऑफ वायलेंस एंड क्रुएलिटी दैट इज नॉट इज अ क्योर ये डिस्पोजिशन का 210 के आगे का एफोरिज्म में ये एग्जांपल दिया है उसने बात समझ रहे हो रितु जी हां जी हमने जो डिफाइन किया डिस्पोजिशन वो चीज है जो पेशेंट को कंट्रोल करता है व्हिच इज बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ द पेशेंट टू कंट्रोल फॉर एग्जांपल फास्टिडियसनेस इज अ गुड कैरेक्टर और अ बैड कैरेक्टर It is disposition. Okay. It is disposition of a person. Good or bad. It's just it a is character. Disposition. Yeah. तो इसीलिए वो timid और calm है. वो आपको ठीक करना है कि नहीं वो तो patient नक्की करेगा ना. Patient से आप नक्की करोगे भाई ये तो तेरा तकलीफ है या तकलीफ नहीं है. Patient तकलीफ लेके जो आया. You are just correcting those points. That's all. And patient is brought back to the original phase where the person is comfortable. If you find that is a यहाँ से भी आगे आपको अरे सबको क्या मोक्ष कर दे देना है क्या? तो homeopathy तो ultimately वहीं पहुँच जाएगी अगर cure करते गए तो. तो मोक्ष क्या है? मोक्ष is a freedom. Freedom. क्या बोलते हैं? Aphorism 83 में बोल देते हैं. आप जीते जी freedom use आप मोक्ष पाओगे कैसे? Yes. Set yourself free from the prejudices. ये जो prejudices है ना उससे हम पीड़ित हैं.
That is why our mind is not sound. अगर माइंड साउंड नहीं रहता ना आप ऑनेस्ट नहीं रहोगे कहीं ना कहीं लालच आ जाएगी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ घुस जाता है डर आ जाता है बराबर है ना तो ये सारी बात हमें देखना है परितु जी पॉइंट समझ में आया जी सर जी आपको ये देखना है व्हाट इज बदरिंग टू द पेशेंट आपको ये समझना है क्या करना है पेशेंट में जो ठीक करना है वो लो ये सब झमेले में मत पड़ो Exactly. However, life Jeez. Is very simple. Homeopathy is very simple. NMN ने मजे से practice किया. उसने ये सब नहीं देखा. अरे मैं ये दे दूँगा. मैं तो ये बोलता था. लोग क्या बोलेंगे? क्योंकि it was very clear. Homeopathy is when I am applying law of similia, there is only homeopathy. Yes. To be treated and what is the capacity to cure. बस वो मैं देता हूँ ना वो होम्योपैथी है बाकी कुछ बाकी तो सब उसको स्मूथ करने के लिए फैसिलिटी बाकी कुछ होम्योपैथी नहीं है थैंक यू नहीं अच्छा लग रहा है आप लोगों का सवाल से क्योंकि इट इज ब्रिंगिंग आउट लॉट ऑफ क्लैरिटी इन माय माइंड मैं मेरा जो भी एस्पेक्ट को जो कॉर्नर्स को मैंने कभी मुश्किल से कभी अटेंड किया है ना यू आर टेकिंग मी टू ऑल दोस कॉर्नर्स थैंक यू वेरी मच और कोई सवाल है किसी का हेलो सर आई वांट टू आस्क अ क्वेश्चन केस रिलेटेड है कि जनरल है सोनी related to these qualities, innate qualities, which we say attributes, if strong forces are acting the events, situational events, the person who is mild, timid, can change and become violent and this, or the attribute to cope with the situation is changing to irritability, So then we should take the previous thing or after the event, what has happened? So, Shobha ji. Yeah, sir. आप जब भी काम निकलवाना है, जब भी काम को निकलवाना है, हाँ, घर से और जैसे काम निकलवाना है डैडी से, तो हम एक ही तरह से अप्रोच करते हैं माँ को और डैडी को. आपने भी देखा होगा बच्चे काम करवाना होगा हाँ. तो एक ही तरह से करते नहीं नहीं sir. अच्छा जिस तरह से आप घर में बिहेव करते हो वैसे ही आप बिहेव अपने क्लिनिक में करते हो नहीं क्यों नहीं करते आप तो सेम हो ना yeah. बस यही बात है कि बेसिक चीज हमारे सब में है बट वी मॉड्यूलेट वी गो ऑन मॉड्यूलेटिंग एज पर द सर्कमस्टेंसेस वहां पे वो काम निकलवाने के लिए अभी मेरा पास एक जो पेशेंट आया उसको कोविड का प्रिवेंशन के लिए दवा चाहिए था क्योंकि होम्योपैथी इज बेस्ट सबने बोल दिया तो ही अप्रोच कि भाई ये इसके लिए दवा दे दो तो प्राइमरी जो केस लिया वो केस में उसने ये बताया मुझे कभी गुस्सा आता नहीं है मैं कभी गुस्सा करता नहीं हूं नथिंग कैन डिस्टर्ब मी मेरा मन हमेशा शांत रहता है मैं हमेशा संतुष्ट रहता हूं अरे तो प्रॉब्लम ना अरे भाई तेरे में प्रॉब्लम होगा तो मैं दवा दूंगा तेरे में प्रॉब्लम नहीं तो क्या दवा दूंगा ऐसे देते रहूं क्या है ना तो उसको पूछा अरे भाई तू तो इतना महात्मा बने बना कैसे ये आत्मा नहीं है ये महाआत्मा है ना कि नथिंग तुझे डिस्टर्ब करता है भाई तो ऐसे बना कैसे नहीं डॉक्टर मैं ऐसा ही हूँ पहले से बोलो क्या बात करते हो यार इसके लिए तो लोग कितनी तपस्या करते कहाँ कहाँ जाके कैसे कुछ लेकिन मिलता नहीं है तो आप तो ये आपको ये चीज मिल गई यार
तो आप तो पहले से ऐसे होंगे, आपने बताया तो पहले से ऐसे होंगे. हाँ मैं ऐसे पहले से हूँ. अच्छा अच्छा, तो स्कूल और कॉलेज टाइम में ऐसी कौन सी सिचुएशन होती थी जो आपको गुस्सा दिला देती थी? हाँ हाँ, वैसे तो मैं काफी गुस्से वाला था. वो तो ट्रैफिक में भी मैं उतर के दो तमाचा मार देता था. ऐसा कोई और मेरे आगे कोई ओवरटेक करके जाए, कोई मजा ले, मैं उसको छोड़ता नहीं था. ओ अच्छा अच्छा, अभी देखा. तो मैं फिर मैंने पूछा ओके ओके, तो फिर वो गुस्सा गया कहाँ? आपने कैसे इसको मैनेज किया? नहीं नहीं, then I learned, I understood, this is something very bad. मेरे डैडी ने समझाया इतना गुस्सा अच्छा नहीं है, संभालो इसको. और जब से मैंने अपना गुस्सा संभाला है और तब से धीरे धीरे में जो ध्यान में आया कि गुस्सा नहीं करने से काम अच्छा होता है, लोग अच्छे से काम करते हैं, तो फिर धीरे धीरे बस अभी ये मेरी आदत हो गई. फिर मेरा सवाल हुआ, मैंने पूछा फिर गुस्सा गया कहाँ? He is young fellow and he is having thyroid problem, blood pressure and diabetes. समझ में आया आपको? Yes sir, understood. वो तो समझ समझ के उसने किया है, कोई suppress नहीं किया है, accept करके किया है ना? तो गुस्सा है, खाली उसका form बदल जाता है. Okay. तो disposition कहीं नहीं जाता, डिस्पोजिशन अपना रंग दिखाता है. वो कंट्रोल, इट इज बियॉन्ड योर कंट्रोल, बस इतना समझो. इसीलिए डिस्पोजिशन है. यू आर चाहे उसको गुस्सा आता है लेकिन अभी वो करता नहीं है. पहले आता था, कर देता था, ही वॉज एटलीस्ट हैप्पी, ही वॉज फ्री फ्रॉम हाइपरटेंशन. गालियां दो बोल दिया, उसको शांति हो जाती थी. ठीक है ना? Yes, correct. तो लोगों को बोलो मत कि गालियां दो, है ना? किसी को बोलो मत ऐसे कि गुस्सा करो. लेकिन वी हैव टू करेक्ट दैट सेंसिटिविटी, दैट पर्सन कैन मैनेज विदाउट पेइंग कॉस्ट ऑफ दैट. ठीक है? या थैंक यू सर. यस, आई हैव टू बी वेरी थैंकफुल टू यू कि ऐसे ऐसे सवाल आ रहे हैं. देखो ये बहुत बेसिक सवाल है शोभा जी, और ये सवाल आपके जो है ना, अभी पोल करेंगे तो कितने लोगों का यही सवाल होगा? 75% लोग बोलेंगे हम भी यही सवाल पूछ सकते. तो यू आर रिप्रेजेंटेटिव शोभा जी. थैंक यू. और वो क्वेश्चन आ रहे हैं. एक एक हाथ रेज हुआ है, शिवा शंकर डॉक्टर एंड डॉक्टर राजेश भाई पटेल. तो अभी जिसका हाथ ऊपर हुआ है तो हमें तो वो हाथ को नमस्कार करना ही पड़ेगा. बताओ राजेश भाई क्या बोल रहे हो. एक मिनट तुम अनम्यूट कर दो. हाँ बोलो. नहीं माइक्रोफोन ऑन करो, अनम्यूट करो. हाँ अब किया, अब हुआ. हाँ गुड आफ्टरनून सर, ऑडिबल. कुछ 15-20 मिनट पहले ही ज्वाइन किया. एक बात कर दे, सुनो ना, एक बात कर दे. हाँ ठीक. वो ब्रिटिशर के साथ सर गया. ओके, ये डिस्पोजिशन की बात हो रही थी. हम या तो सर, हम सब सर है और मैडम है, या तो यहाँ कोई सर नहीं है, हम सब एक ही. ये जो डिस्पोजिशन की बात हो रही थी उसमें रिकंसिलिएशन या समझ के, अगर वो बंदे ने अभी जो रिसेंट एग्जांपल आपने दिया, वो अपने आप को शांत कर दिया, तो एक्चुअली आपने बताया कि डिस्पोजिशन हमारे वॉलंटरी कंट्रोल में नहीं रहता है, उसको रिकंसिलिएशन समझ से अपने आप को शांत कर दिया, तो इजी अवेलेबल टू अराउज लेटेंस हो रहा है, और इजी डेट्रीमेंटल फॉर द डिटोरिएशन ऑफ द हेल्थ या तो बिगिनिंग ऑफ पैथोलॉजी. देखो लेटन तो तभी होगा राजेश जी, लेटन तो तभी होगा व्हेन इट बिकम्स लेटेंट, इट बिकम्स इनएक्टिव. यस यस यस. बात ये है कि माय परसेप्शन टू द सिचुएशन हैज नॉट चेंज्ड, but my reactive pattern I have changed. Yes, yes. So when perception is not changed, it is exciting my all the nerves and bringing out all my, you know, activates my hormones. Right.
ये खान ये सर आपका लेक्चर एक सुना था खान सर का वो जूम सेशन में उसमें एक केस बताया था लेडी विथ केस ऑफ माइग्रेन वहाँ सी यूज टू फॉरगेट द वे टू योर क्लिनिक और वो डर की वजह से आपके पास नहीं आ रही थी और आप केस हाँ वो हाँ उसमें आपने क्लियरली बताया था कि डिजीज वॉज एग्जिस्टिंग इवन बिफोर आई मीन डिस्पोजिशन वॉज एग्जिस्टिंग इवन बिफोर हर डिजीज हैज बिगन तो उसमें आपने जो जो डिस्पोजिशन पहले लिया था कि जो डिस्पोजिशन जो आपकी क्लिनिक तो केसिया सोफेरा जो आपने वही से आप पकड़ी थी तो ये जो मामला है ना सर डिस्पोजिशन का कोई थ्रेशोल्ड रहता है कि जहाँ बियॉन्ड विच मैं क्या पूछता हूँ कि एग्जैक्टली डिस्पोजिशन की कोई इंटेंसिटी रहती है कि दैट वेराइज फ्रॉम उसका जो थ्रेशोल्ड है दैट वेराइज फ्रॉम इंडिविजुअल टू ट्रिगर ऑफ ए और इनिशिएट एनी पैथोलॉजिकल प्रोसेस इन अदरवाइज हेल्थी कॉन्स्टिट्यूशन देखो राजेश जी मैंने बहुत अच्छा बोल दिया जी होम्योपैथी सच अ स्ट्रॉन्ग थेरेपी जी व्हिच कैन हेल्प द पेशेंट मच बिफोर द डिजीज सेट्स इन यस यस प्रोफाइलेक्टिकली यस यही तो वो प्रोफाइलेक्टिक नहीं है ऑलरेडी सीख है वो सिकनेस जो वहां जाने वाला है ना वो उसको यहां पे रोक देता है रोक कर रहा है यस है ना सो दैट इज नंबर 1 सेकंड कितने सारे पेरेंट्स आते हैं अपने बच्चों के बारे में बड़ाई कर करके बोलते ना डॉक्टर बजाय नहीं कि ये नाचने लगा नहीं बोलते कि नहीं हाँ बिल्कुल लेकिन बिल्कुल डॉक्टर ये तो इतना खेलता है ना वो तो खाने का भी भान नहीं रहता है पानी पीना खाना वो पूरा दिन खेलता ही रहता है तो ये सारे डिस्पोजिशन उसको भान नहीं है मीन्स उसका कंट्रोल नहीं है यहाँ म्यूजिक बजा नहीं वहाँ नाचने लगा नहीं कंट्रोल नहीं है तो ये सारे डिस्पोजिशनल ग्लिम्पसेस तो वहीं से मिलते हैं ना हमें तो वहीं पे आप जब भी राइट दवा दे देते हो और सफिशिएंट पीरियड ऑफ टाइम उसको दवा मिल गई वी हैव सीन चिल्ड्रन हैविंग अ डिफरेंट पर्सनालिटी एंड आज कितने सारे बच्चे अभी मेरी उम्र 62 हो गई है तो मुझे ये देखने का मौका मिला है कि जो बच्चे थे वो आज बड़ी बड़ी पोजीशन पे आ गए हैं तो पेरेंट्स जब भी मिलते हैं बात करते या बच्चे फोन करते बात करते तभी समझ में आता है कि वे कैसा था तो ट्यूबरक्यूलिनम बोएनम था वो बच्चा और आज वो कहाँ पहुंच गया है उसकी प्रतिभा बदल गई है कैसे बदल गई है Yes. ये सारी बातें that you are by change bringing the change in the disposition you are transforming the personality to the state of balance right. If person continue to preserve it otherwise can again slip back to that तो tendency वहाँ कहीं ना कहीं पड़ी है ठीक है ना बहुत अच्छा लगा आपका सवाल से और एक सवाल है ना Sir, that means the healthy traits, sir, innate traits do not have any role in selection of remedy, sir. Vapis bolo, vapis. Agi tell again, Shiv Shankar ji. So that means, sir, the innate traits, the healthy disposition, the healthy traits are not important in remedy selection. Because they are healthy, na. What will you change in the health? Okay, sir. You are correcting only what is disease. One more doubt I had, sir. Yes. Sir, the disposition during latent sara during latent sara only the disposition formed, sir. Nay. During latent sara disposition is not formed. Okay. The state is inactive. That is inactive. Is latent. Latent. Thank you, sir. Thank you. Hey, sir, it means that healthy constitution, which Hanuman says, it means disposition in the latency, right? Nay. He says that the case has to be attended. The case comes to the level of the
latent myasm. He says we require to help patient there also. If you don't, that is why he talks about anti-soric remedy. और एंटीसोरिक रेमेडी जो बोलता है ना आफ्टर गिविंग द डिजीज ये आप देने के बाद सल्फर का डोज दो या एंटीसोरिक दो वो इसीलिए बोल रहे हैं ताकि ये जो है ना जो एपरेंट स्टेट से भी उसको हटाओ और जितना ग्राउंड क्लियर हो सकता है क्लियर द ग्राउंड सो यू मीन द अंडरस्टैंडिंग ऑफ हेल्दी कॉन्स्टिट्यूशन इज अ वेरी डीप देन मीनिंग जिसमें लेटेंसी भी जारी जाती है वही बात है देखो टेंडेंसी आपके जीन्स में पूरा तो बदलाव नहीं आ जाएगा कि खत्म हो जाएगा बात ये है नो लॉन्गर इट इज ट्रबलिंग यू या तो आप में इतनी सूझबूझ अकला आ गई कि यू कैन मैनेज टेंडेंसी है लेकिन आप बोलेंगे ठीक है बैठ जा विल टेक केयर अबाउट इट हम बाद में इसके बारे में सोचते आप अपने आप को कंट्रोल कर पाते हो ना वो जो है आप में टेंडेंसी तो है ही नहीं कभी कभी क्या है किसी ने ऐसे छेड़ दिया ना वो टेंडेंसी को आप बोलते हैं अभी तू आओ और मैं आ जाऊं मैं अभी नहीं छोड़ूंगा आ जा चल ऐसा होता है ना यहाँ तक मैं समझ लेता हूँ यहाँ तो मैं मान लेता हूँ यहाँ तक तो मैं कंट्रोल में आ जाता हूँ यहाँ तक तो मैं मैनेज करता हूँ अभी नहीं करूंगा बहुत हो गया वी डू दैट और नो बस यही बात है बस थ्रेशोल्ड व्हेन थ्रेशोल्ड इज ब्रोकन थिंग्स बिकम एक्टिव मैंने कहा लेट अस डील विद दैट लेवल आल्सो कि आपका थ्रेशोल्ड बढ़े सो दैट यू डोंट लूज योर बैलेंस सो ओपनली सर तो आइडियल क्योर तो आई नहीं सकता ना फिर नहीं कौन आइडियल क्योर की बात की यार मैंने क्या बोला है वो एफोरिज्म में परमानेंट के साथ में उसने एफोरिज्म नंबर 4 दे दिया ना आपको हेलो और कोई सवाल है ये केस के रिलेटेड कोई बात ही नहीं आई तारिक जी आपके कोई सवाल थी या केस के रिलेटेड आपके हेलो सर सवाल किए थे हां सर लास्ट टाइम वी हैव लेफ्ट सम पॉइंट्स अबाउट द डिफरेंस बिटवीन द पोर्ट्रेट ऑफ डिजीज एंड टोटलिटी ऑफ सिम्पटम्स द हाउ दे डिफर नीरव हैड आस्क्ड दैट क्वेश्चन आल्सो सो आई जस्ट स्ट्रगल विद दोस बोथ एफोरिजम्स एंड आई रिलेटेड दैट टोटलिटी ऑफ सिम्पटम इज मोर ऑफ अ टेक्निकल पार्ट ऑफ कमिंग टू द ड्रॉ एंड पोर्ट्रेट ऑफ डिजीज टेल्स यू द rather it should be more of an artistic part क्योंकि आपको essence को identify करना है हाँ okay the portrait is more of an essential I mean artistic this is more of a technical part right अरे बाबा हम उसमें नहीं जाएंगे उसने ऐसा कुछ नहीं बोला ये तो हमारा understanding के लिए हम कर रहे हैं यार ठीक है otherwise they mean the same actually मैं अभी बोलूँगा नहीं total of symptom is more of a technical part उसके भी reason दे दूँगा यार आप समझा करो यार ठीक है देखो जागृति में आपको जब तक मूव नहीं करूंगा ना तब तक आप मूव नहीं होंगे तो मुझे आपको मूव करना पड़ता है ना और बोलो सर यू आस्क्ड अस टू रीड दोस सोर्स बुक्स नो बट एक्चुअली व्हाइल रीडिंग इट नो वी जस्ट गेट लॉस्ट विद द नंबर ऑफ सिम्पटम्स सो कमिंग टू द पोर्ट्रेट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट जागृति में Give party to yourself that now you have started getting lost. Yeah. हमारा क्या रहता है point? मुझे सब मालूम है. हमारा क्या point है? I am very clear. The moment you start getting lost, your journey begins to the clarity. आज आपने कितना अच्छा बोला. अच्छा तो एक्यूरो क्रोनिक हम कर रहे थे सही नहीं था अरे बाबा सही गलत आपको आगे जाके समझेगा एक बात तो दिमाग में बैठी ना बस यही है क्योर होने का यही तरीका है कि जो हम कर रहे हैं ना कंसिस्टेंटली तो वो पैटर्न को तोड़ो क्योर आपको रास्ता मिल जाएगा
और बहुत सारे हमारे पार्टिसिपेंट्स है जो चुप है. Suryakanta Boy भी चुप है. Excuse me sir, in the last case that we had discussed, the remedy was arnica, right? Ritu is speaking. So, and you had said ultimately that even in the first prescription, it was arnica which we had ignored, right? So the point is that then stramonium which was given, was it the right medicine? It was a wrong prescription? The point is at a time two things cannot be right. If arnica is right, obviously that counterpart that that is the confusion right. Of the case, because you said ki we had that is what we call as a retrospective study, and retrospective study helps us to improve and grow. Hum hamare hi kaha mistake hui hai, kaha correct hame karna hai, wo hame dekhte rehna chahiye. Ki arnica wahan miss out ho gaya tha kyunki fear of dark nahi liya tha, aur arnica humne miss out kar liya kyunki humne Dr. Jagruti ki tarah se nahi socha tha. जैसे ये क्लैरिटी डॉक्टर जागृति ने दे दिया, अरे पर्सन बेसिकली हाइपर सेंसिटिव है, फिर बॉडी लेवल पर है कि माइंड लेवल पे है, फिर आप आगे देख लेना. और वो हाइपर सेंसिटिविटी नो टच है, तो नो टच वाली दवा आनी चाहिए. तो नो टच वाली दवा तो आर्मी का तुरंत आती है, लेकिन उसको फियर ऑफ डार्क नहीं है, तो अभी हम क्या करेंगे. और ये तो रिटार्डेड है, ये तो ऐसा है वैसा है, उसका लुक स्टूपिड है. लेकिन तभी इतना अकल नहीं था कि हम देखे कि आर्नी का स्टूपिड एक्सप्रेशन फेस में आर्नी का पड़ी है. बोलो मैडम, इट इज अ कैपेसिटी टू एक्ट टू दैट लेवल. हमें तो क्या मालूम है, आर्नी का मार मारती है. अरे जीवन में हम कितने मार खाते हैं, तो तभी क्यों आर्नी का नहीं लेते, लेना चाहिए. राजेश भाई बराबर है ना, लाइफ में जब भी मार खाते हैं और वो पेन बर्दाश्त नहीं होता है ना, और तभी कोई आके बोलता है ए चल हाथ मत लगा मुझे, मेरे इश्यू में ही सोल्व करूंगा, वो आर्निका है. बट वी डोंट सी आर्निका फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव. सर दिस इज व्हाट आई वाज टेलिंग यू सर, दिस बिकमिंग डिफिकल्ट टू कंसेप्चुअलाइज द थिंग सर. आप मुझे सॉरी बना दोगे, मेरा सर रहेगा नहीं हूं अपने. Arnica soreness and we are conceptualizing as a no touch thing. We are not conceptualizing. If we are conceptualizing arnica that way, then how come arnica is one of the best remedy in the cases of the cerebral infarct and cardiac infarct? Conceptualize nahi kar rahe, wo trauma karta hai jisse wahan tissue mar jata hai. वो ट्रोमा से बाहर लाता है, वो पोल एड्रेस डेवलप करता है, क्या करता है नहीं पता है. दिस इज नॉट द पॉइंट ऑफ कंसेप्चुअलाइजिंग, दिस इज वी हैव रिस्ट्रिक्टेड अवर सेल्स ओनली एट द एक्सप्रेशंस. वही तो हैनेमैन एफोरिज्म नंबर 7 में कह रहे हैं, टोटलिटी ऑफ द सिम्टम इज द आउटवर्डली रिफ्लेक्टेड पिक्चर. हम आउटवर्डली रिफ्लेक्टेड पिक्चर में बंधे हुए हैं, वी डोंट सी द नेक्स्ट लाइन ऑफ द इंटरनल डिस्टर्बेंस ऑफ द वाइटल फोर्स. इंटरनल एसेंस ऑफ द डिजीज ये नहीं देखते हैं हम. उन्होंने बोल दिया इंडिकेशन, अरे इंडिकेशन तो शुरुआत है आपकी जर्नी की, और इंडिकेशंस बहुत सारी दवा में सेम है, लेकिन प्रोसेस सब में अलग है, इसीलिए दवा अलग है. कल यदि डॉक्टर राजेश, इफ यू लिसन टू डॉक्टर एलएम खान अबाउट एकोनाइट, एंड ही आल्सो सेड द सेम थिंग दैट सो मेनी रेमेडीज हैव द सेम सिम्टम वीकनेस, बट कैल्शियम वीकनेस इज डिफरेंट फ्रॉम द आर्सेनिक वीकनेस इज डिफरेंट फ्रॉम यूरेटिक एसिड वीकनेस डिफरेंट बिकॉज द प्रोसेस इज डिफरेंट. तो ये हैनेमैन यहाँ पे प्रोसेस की बात कर रहे हैं, आउटवर्डली रिफ्लेक्टेड पिक्चर, सरफेस से बाहर थोड़ा अंदर जाओ,
इंटरनल जाओ, इंटरनल एसेंस ऑफ द डिजीज में जाओ, विच इज बिकॉज ऑफ द डिरेंजमेंट ऑफ द वाइटल फोर्स. अभी देखो थर्ड लेवल पे लेके जाता है. हम लेयर की बात करते हैं, हैनीमैन ने लेयर की बात की है, लेकिन हमने लेयर्स बदल डाले. हैनीमैन ने लेयर क्या बोला? एक्सटर्नल है, इंटरनल के साथ कनेक्ट करो, कोई अनकनेक्टेड नहीं है, ये निकल जाएगा फिर ये आएगा, ऐसा बात नहीं किया है. दवा के लिए ये लेयर देखो, आउटवर्डली रिफ्लेक्टेड पिक्चर कनेक्टेड विद द इंटरनल एसेंस ऑफ द डिजीज विच इज रिफ्लेक्टेड फ्रॉम द डिरेंजमेंट ऑफ द वाइटल फोर्स. देखो कितने तीन लेयर, एक दो और तीन. सर इसीलिए ही सेड मॉर्बिड फिनोमिना एंड दैट इज व्हाई टेक द एनेमनेसिस. एनेमनेसिस विल बी ऑन द एक्सटर्नल लेयर, लेकिन इट विल गिव यू द आइडिया ऑफ द इंटरनल प्रोसेस विच इज गोइंग ऑन. अभी एक्जिमा था, अभी अस्थमा हो गया, देन यू नो रूप बदला है, प्रोसेस सेम है. हेलो सर, डॉक्टर बीना दमानी का रिक्वेस्ट है, प्लीज एक्सप्लेन इन दैट केस हाइपर सेंसिटिविटी ऑफ एपिस. तो इट इज ऑलमोस्ट 4 o'clock, 4:10. हमें बहुत सारे इम्पोर्टेंट है, तो क्वेश्चंस रिलेटेड टू द केस. बीना दमानी, डॉक्टर बीना दमानी, बहुत अहम सवाल और बहुत अच्छा सवाल लगा मुझे कि यू आर स्टिल कनेक्टेड विद केस. और स्टेमोनियम हम क्यों चले गए? फियर्स, डार्क, इंसेक्ट्स, एक्सटर्नल ले लिया और पेशेंट को जो टच वी नोट वाला बात निकल गई. स्टेमोनियम वॉज सो कंफर्टेबल प्रिस्क्रिप्शन. तो पूरा सोलेनेसी फैमिली जिसका वे ऑफ बिहेवियर इज डिफरेंट, और केस में कंपोजिटिव फैमिली चाहिए. सर हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम एपिस? एपिस इज आल्सो हाइपर सेंसिटिव एट द लेवल ऑफ स्किन. मैडम जी, हाउ इज देन इट इज डिफरेंट फ्रॉम सारसा परिडा व्हिच इज वेरी सेंसिटिव ऑन द स्किन, एंड हाउ महागड़बड़ कहाँ हो जाती है? सो मेनी केसेस ऑफ एपिस वी थिंक फ्रॉम दैट वेसिकल्स एंड पेन एंड रेस्टलेसनेस. We think of Rostox, or in the case of the Rostox, we think of Epis. Yeah. Dikhta saman hai, lekin hai total asaman. Total ulta hai. Ye sensitive to cold hai, ye sensitive to heat hai, ye better by warm hai, ye better by cold hai. Ye thirsty hai, ye thirstless hai. Dekho, look alike to bahut mil jayenge. इसीलिए तो आपको एक सीक्रेट बोलता हूं, इसीलिए बोनी हुसैन ने कॉन्कॉर्डेंस लिखा है ना. यस सर, यस, सारी बातें लुक अलाइक. हमें हमारे फिर मैं इसको इसको कैसे डिफरेंशिएट करूं? अरे बाबा तुम डिफरेंशिएट क्यों कर रहे हो भाई? वो नेचुरली जहां इंक्लिनेशन है, जो स्लो पे जाता है, जाने देना भाई. इंटेलेक्चुअल तू पकड़ के क्यों उससे डिफरेंशिएट कर रहे हो? कभी कभी क्या है, बहता पानी आके एक जंक्शन पे रुकता है, रुक जाता है, फिर हमें समझ में नहीं आता है राइट जाना चाहता है कि लेफ्ट जाना चाहता है. सर हेलो, हाय नीरो. हाँ सर, सर जस्ट यू हैव वी हैव डिस्कस अबाउट द disposition which is changed, and that is what we have to take. So in our case we have understood that the person disposition is hypersensitivity. Niroji, maine aisa nahi kaha hai.
मैंने ऐसा कहा नहीं कि चेंज डिस्पोजिशन लेना चाहिए, मैंने ये बोला डिस्पोजिशन चेंज होता है तो अच्छी बात है, लेकिन डिस्पोजिशन चेंज कैसे होगा, जन्मजात आपका जो स्वभाव है गया है क्या अभी तक, खाली रूप बदला है आपने, किसका स्वभाव जन्मजात स्वभाव गया है, चलो बोलो, परिस्थिति ने आपको जबरदस्ती चेंज करवाया होगा वो अलग बात है, मॉड्यूलेट करते हो आपका बेसिक बिहेवियर जाता नहीं है, हाँ ये जो संजोग की वजह से जो होता है ना, संजोग बदलने से वी गो ऑन चेंजिंग अवर बिहेवियर, वो अलग बात है। सबसे पहला डिस्पोजिशन बदलता नहीं, इफ यू हर्ड डॉक्टर ढवले, डॉक्टर ढवले ने कितना बढ़िया बोला, what changes most, that is a symptom. अभी ये बात मेरी और नीरव जी की है, क्योंकि ये बात वो समझ सकते हैं, don't drag me to the further discussion into that. नीरव जी, ढवले सर ने क्या बोला, what changes most is the symptoms, then the state, but the least that changes, that is the disposition. डिस्पोजिशन को मूव करना है यानी क्या है, पूरा बिल्डिंग को धक्का मारना है, बिल्डिंग नहीं हिल सकती है, धक्का मारते लोग शिफ्ट भी करते एक जगह से दूसरी जगह, लेकिन डिस्पोजिशन चेंज होना मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है, ये डोन जैसा है, इसीलिए नीरव जी और एक बात बोलूं आपको, सिंस यू अंडरस्टैंड दिस लैंग्वेज, मैंने जागृति बहन को नहीं बताया, आपको बताता हूँ, डॉक्टर ढवड़े ब्रॉट द आइडिया ऑफ फिक्स्ड जनरल टोटालिटी एंड है ना, हाँ अभी वो आ गई, देखो जागृति इसी वो उसको पहले बोलता था तो मेरे सर पे बैठती थी, इसीलिए नहीं बोला उसको, सेक्टर टोटालिटी, हाँ और कौन सी, एंड सेक्टर टोटालिटी, आर्सेनिक का जो डिस्पोजिशन है ना, इरिस्पेक्टिव ऑफ एनी कंडीशन कमिंग अप, उसकी थर्स्ट, उसका वीकनेस, उसका रेस्टलेसनेस, उसका फियर ऑफ डेथ, उसका ऑफेंसिवनेस, जो जनरल हम डिराइव करते हैं ना, दिस जनरल हैव द कैपेसिटी टू डील विद दोस डिस्पोजिशन इन द पेशेंट। ठीक है नीरव जी, और कोई सवाल है ये केस का, तारिक जी आई होप दैट योर ग्रुप मेंबर्स आर सेटिस्फाइड विद द आंसर विच आई पोस्टेड in the morning. बहुत अच्छा डिस्कशन किया हमारा जो केस था, तारिक जी का ग्रुप है पाकिस्तान में, उन्होंने डीप और सिंसियर डिस्कशन किया, एंड दे रेज्ड सर्टेन क्वेश्चंस, एंड अच्छी बात है, हेल्दी डिबेट, ओपन डिस्कशन, बहुत अच्छी बात है। यस सर, सर हाँ सुन रहे, सब सुन रहे, सब ओके ओके, ये द स्ट्रॉन्ग रहे हैं, बोलो आप, हाँ जो स्ट्रॉन्ग हेरिडिटरी टेंडेंसीज जो रहती है, जैसे डायबिटिक है, हाइपरटेंसिव है, कैंसर है, डिस्पोजिशन की बात कर रहे हो ना यार, हाँ हो गया, बात खत्म हो गया ना, डिस्पोजिशन है ना, डिस्पोजिशन सेट होने के पहले उसकी तैयारी है, हाँ। ये दिशा में जा सकता है, एनिमन साहब ने कोई पुराने लिटरेचर में एक केस साइट किया हुआ था, इट वाज अ केस ऑफ शोल्डर इंजरी फॉलोइंग फॉल फ्रॉम हॉर्स राइड,
और तब भी ये सिंपल इंजरी का केस टर्न आउट टू बी वेरी सीरियस नॉट मैलिग्नेंट लेकिन गैंग्रीनस चेंजेस इन फॉलोइंग दैट इंजरी. तो वो तो ऐसी बात है ना कि एक एक चिंगारी जो है सपोज एक दिया भी जला सकती है और वो पूरे रूम को अगर पेट्रोल छिड़क के रखा हो तो पूरा रूम जला देता. तो ये जो जो इनर साइड जो कंसील्ड बात जो रहती है जो इंटरनल डिरेंजमेंट की बात हुई इंटरनल डिरेंजमेंट ऑफ वाइटल फोर्स विच इज एक्सप्रेस आउटवर्डली. तो इंटरनल डिरेंजमेंट की जो बात रहती है यहाँ पे वो तो बिल्कुल कंसील्ड रहती है पता ही नहीं चलता जब वो एक्सप्लोर होती है तब. उसके लिए रास्ता क्या है सर? पास्ट हिस्ट्री में जाओ बिहेवियर प्रीवियस बिहेवियर इसीलिए एनामनेसिस लेना है आपको. और इसीलिए इवन फैमिली हिस्ट्री विल हेल्प इन दैट नो फिजियोलॉजिकल डायग्नोसिस इज द डिजीज. यस उन्होंने कहा किया नॉट एट ईज से पूरा लो. तो उसमें बंदे की पास हिस्ट्री से अकेला काम नहीं चलता ना फैमिली डिस्क्रेशिया वो पूरा फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन. इसीलिए फंडामेंटल कॉज बोल दिया ना उन्होंने एक ही वर्ड में और वो भी एफोरिज्म 5 में ही बोल दिया आपको. राइट ऐसा नहीं कि बातें कर कर करके एंड में बोला फंडामेंटल कॉज को और आपको लगा रहे तो मूर्ख बनाया इतना सारा काम किया. तो सर ऐसे केसेस में अपेरेंटली इंडिकेटेड रेमेडी एक्स वाई जेड जो हमें कॉन्स्टिट्यूशनल बोलते हैं फॉर सपोज सल्फर है तो ऐसे केसेस में अगर फंडामेंटल कॉज बहुत स्ट्रॉन्ग मिल रहा है कैंसरस का डिस्क्रेशिया ऐसा कोई तो उसमें इंटरकरंट नोसोड का इंडिकेशन अगर मिलता है तो उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल को एक्शन पूरी नहीं आती है. जब सिलेक्शन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल इज नेवर आउट ऑफ प्लेस. सुनो यदि कॉन्स्टिट्यूशन की पूरी इफेक्ट नहीं आती है इसका मतलब रिव्यू द केस एंड चेंज द योर मैं अभी कॉन्स्टिट्यूशनल के बदले कैन आई यूज द वर्ड डिस्पोजिशनल मेडिसिन. यस दैट इज द मोस्ट एप्रोप्रिएट वर्ड. सो डिस्पोजिशनल मेडिसिन हम देना चाहिए. अगर उससे काम नहीं बनता है तो वी मस्ट रिकंसीडर द केस बट वी डोंट नीड टू कंसीडर. आपका काम तब नहीं बनेगा जब तक केस आपने बराबर समझा नहीं है. जनरली क्या है आजकल ये लॉकडाउन में जो लेक्चर सुना ना तो ऐसे केसेस में इंस्टेड ऑफ ये अगर कॉन्स्टिट्यूशनल काम नहीं कर रही है तो ये पूरा ना फैमिली या जनरेशन के डिस्क्रेशिया को देखकर इंटरकरंट मायास्मेटिक नोसोड देते हैं. नोसोड बहुत अच्छा हमें बताया गया है पे पास्ट हिस्ट्री ऑफ ट्यूबरकुलोसिस होगा तो उसको उसमें ट्यूबरकुलोसिस आ सकता है. जी जी पास्ट हिस्ट्री ऑफ कैंसर है फैमिली में कैंसर है उसमें कार्सिनोजेन का वन ऑफ द इंडिकेशन है. हाँ जी बिल्कुल उसका मतलब ये है व्हेन यू आर नॉट गेटिंग द फुल ब्लोन पिक्चर ऑफ कार्सिनोजेन. यस यानी आपको कोई केस क्लियर ही नहीं है केस इज धुंधला. बिल्कुल तभी आपको भागते भूत को उसकी चोटी ही तो पकड़ो कुछ नहीं तो उसकी लंगोट पकड़ो कुछ तो पकड़ना पड़ेगा ना. एनवीसी अच्छा तो इसमें क्या है इंडिकेशन अच्छा अच्छा भाई उसमें देख कैंसर का कुछ ना कुछ है ना तो कैंसर का है तो कुछ नहीं तो जरा ब्रॉड वैसे कार्सिनोजेन तो दे दो फिर आगे देख लेंगे. ओके आप समझे ना. बिल्कुल हाँ अभी वो कैंसर का केस में कार्सिनोजेन जैसे सिम्टम तो नहीं मिले हमने. बिल्कुल तो पेशेंट में कार्सिनोजेन का ट्रेंड मिलता है तो पेशेंट में कार्सिनोजेन का ट्रेंड मिलके फैमिली हिस्ट्री ऑफ कैंसर मिला तो आप बोलोगे नहीं भाई कैंसर जैसी एक्टिविटीज में हो सकती है. कार्सिनोजेन इज नॉट ऑल अबाउट कैंसर. राइट कार्सिनोजेन कैन बी गिवन फॉर सोरियासिस आल्सो कैन बी गिवन फॉर एनी डैम डिजीज. बहुत सारी हेरिडेटरी डिस्क्रेशिया टू स्टॉप ट्यूबरकुलोसिस हाईली इन्फेक्शियस नॉक्सियस डिजीज डायबिटीज सब में कॉमन नोस दिया है हेरिडेटरी डिस्क्रेशिया में वो एक ही है वो कार्सिनोजेन. वो तो बाप है ना सर. जी आउट ऑफ कंट्रोल है ना हर चीज. हाँ तो वो सब देखो अपनी थियरीज है हाउ वी अंडरस्टैंड ईच अदर एंड प्लीज ईच अदर है ना. मेहता सर आपको आवाज आ रहा है मेरा. हेलो हाँ बोलिए सर जी. दैट वी आर डिस्कसिंग अबाउट डिस्पोजिशन दैट आई लर्न दैट इफ यू ट्राई टू अंडरस्टैंड डिस्पोजिशन ऑफ एनी पर्सन ट्राई टू गो हिज टू हिज अनकॉम्पेंसेटेड स्टेट्स बिकॉज वी आर लिविंग ऑलवेज इन अ कॉम्पेंसेटेड स्टेट्स. सो इज इट राइट दैट वी नॉट गेटिंग करेक्ट डिस्पोजिशनल स्टेट.
You can compensate with your disposition. That is what we are doing all life. So either childhood or dreams are going into childhood nature, that we can get correct dispositional states. It can is it right or idea. Yes, it can give you idea, but we should not forget that child also behaves under so much of the pressure. Child ko bola gaya hai, acha bachcha na, good boy, chocolate le, good boy banne ka. So puri zindagi good boy banne mein apna pura baat laga deta hai wo. Or even during time of stress, we can, our real disposition came out. It comes out. So stress. Because waha kitna sab manage kar. Stress means kya? You can't manage the situation. That is why it is stress. So barabar hai aapki baat. Lekin kaun si baat kiske liye stressful hai? Wo to har insaan ka apna threshold pe hai. Sir, any guidelines for studying the source books? Which source book, madam? As I told you. Which? Ellen's encyclopedia, I've read, and just one after another symptoms are there. So to get the essence of the drug, you know, don't read it. You have to go to the Ellen's keynotes and Kent's Matra Medica, you know. Don't read it. That is book not to be read. That book is only for reference. Because it has so much of the data, so much of the data. And I think who has written? Dr. Ellen has written. Dr. Kent has written. That Ellen, by writing Ellen's encyclopedia, has committed the biggest crime. सबसे ब्लफ मास्टर बड़ा जो ब्लफ मास्टर है एलन ने एनसाइक्लोपीडिया ऐसा डॉक्टर केन समबडी हैज सेड इफ आई एम नॉट कोटिंग इट इज डॉक्टर केन और दूसरा उसने बोला डॉक्टर जेंट्री तो हम वो जमेरे में नहीं पढ़ना है एलन एनसाइक्लोपीडिया पढ़ना है तो देयर इज अ सिस्टम एंड सिस्टम इज दैट Hahnemannian schema is given. Then every fifth symptom is given the number. And then at the end of every symptom, a time is given when the symptom occurred. And it is occurred in which prover. Now we have not taken pain to take one prover only through all the section of that remedy. Or what is happening to one prover. We have not studied that way. Actually, it is happening that way in the prover. And we have not done that if staff is the prover, the common name, staff comes in all the proving of Dr. Hahnemann. We have not taken symptoms of staff from all the drugs and found out कि स्टेफ में ये सिम्टम तो रिकरेंटली आता ही है आज के समय में कंप्यूटराइजेशन में ये चीज पॉसिबल है इफ कोई सॉफ्टवेयर ऐसा बनाता है कि स्टेफ के सिम्टम डाल दिया तो एनालिसिस दे दे तो स्टेफ स्टेफिसिग्रे में कैसा है और आरसिंग में कैसा है और कॉमन सिम्टम क्या है वो स्टेफ का सिम्टम निकाल के प्योर सिम्टम मिलेगा आपको प्राइमरी एक्शन सेकेंडरी एक्शन ऑफ द रेमेडी दैट हाहनेमैन हैज टॉक इन एफोरिज्म नंबर 63 तो जब भी मटेरियल मेडिका हम पढ़ते हैं ना वी हैव टू अंडरस्टैंड बिकॉज सो मेनी टाइम्स इट इज नॉट गिवन व्हाट इज प्राइमरी एक्शन एंड व्हाट इज सेकेंडरी एक्शन And that is why Herring's guiding symptom is little more easy to understand, comprehend, or apply. Because वहाँ data clear कर रहे, and we know this is guiding symptom verified by in the clinical condition because he gives theta with the clinical condition. Book कोई खराब नहीं है. Ellen ने जबी
10 वॉल्यूम लिखा है तो कितना पेन लिया होगा, कहां कहां से डेटा कलेक्ट किया होगा. But we have to understand that that book can be used better as a source book rather than understanding the remedy in nutshell. वो एनसाइक्लोपीडिया है, नाम समझना है हमें. एनसाइक्लोपीडिया में सारी डिटेल होती है, all the possible details, so there is no scrutiny. कल हम प्रिस्क्रिप्शन और टोटलिटी बेस्ड ऑन जो फ्रैंक डाटा है, क्लियर कट डाटा है, जैसे डॉक्टर दीपा ने टोटलिटी फॉर्म करी थी, और उसके बाद हमने जिस तरीके से उसको लिंक किया है हाइपोथेसिस से, कि जैसे हाइपर सेंसिटिविटी ऑफ पेशेंट लीडिंग टू इरिटेबिलिटी, एंड देन दैट इरिटेबिलिटी इज सीन ऑन माइंड एंड फिजिकल लेवल, और हमने उसको कनेक्ट करके टोटलिटी बनाई कि हाउ शी इज एग्रीवेटेड बाय टच एंड हाउ शी हैज फॉर्म द टेरिटरी. सर एवरी टाइम इट्स नॉट पॉसिबल और इट्स डिफिकल्ट और इट नीड्स प्रैक्टिस, तो इसको हम कैसे कैच करेंगे? मैडम जी, क्रिकेट में हर बॉल को कैच कर नहीं कर सकते हैं. आप मेरी बात समझ सकते हैं? जहां पे जो जितना एप्लीकेबल है वहां उतना करके, सो देयर इज अ डिफरेंट लेवल्स. आप कोर तक नहीं पहुंच सकते हो, तो एक कॉम्प्रिहेंशन तक पहुंचते हो, कंसेप्ट तक पहुंचते हो. कंसेप्ट तक नहीं पहुंचते हो तो उसका इंडिकेशन उसका सिम्टम से लेते हो. सो दैट इज व्हाई इट विल वेरी फ्रॉम केस टू केस एंड फिजिशियन टू फिजिशियन. आप मेरी बात में मानते हो, यकीन करते हो, देन यू विल डू दैट. इफ आई थिंक दैट आई हैव प्रेजेंटेड डॉक्टर हेनेमैन्स आइडिया परफेक्टली वेल, देन यू शुड बिलीव मी. अदरवाइज यू हैव टू गो स्ट्रेट टू दैट मैन ओनली and derive your understanding. Sir, I always say कि बोनी हुसैन को समझता है तो बोनी हुसैन को समझो, हैनेमैन को समझता है तो हैनेमैन को समझो, केन को समझता है तो केन को समझो ना. केन के थ्रू में हैनेमैन को क्यों समझूंगा? यदि मुझे बोनी हुसैन को समझना है तो थेरापेटिक पॉकेट बुक में मैं रोबर्ट से क्यों समझू उसको? रोबर्ट ने भले ही अपना एक्सप्लेनेशन दिया है, लेकिन वो उसने अपना दिया है ना. सो व्हेन द पर्सन इज अवेलेबल स्ट्रेट वे इन हिज राइटिंग, व्हाई शुड आई नॉट टेक राइट अवे फ्रॉम देयर? पोसोलॉजी के बारे में हम इतना सारे हमारे गुब्बारे फुला रहे हैं और बोल रहे हैं, लेकिन हैनेमैन ने खुद बोला है एंटीसोरिक के प्रीफेस में, रेमेडी रिएक्शन इन पोसोलॉजी. तो हम वो क्यों नहीं देखे? क्रोनिक डिजीज में उसने बोला है, हम डायरेक्टली वो क्यों नहीं बोले? हम वो डिराइव क्यों करें? क्यों ना करें? व्हाई आई वांट समबडी टू डू दैट वर्क फॉर मी? जहां ना जागृति बहन की चलती है, ना मेरी चलती है, ना किसी की भी चलती है. वही जो वहां लिखा है वो है, बाकी नहीं है. ये लिखा है इसका मतलब ये नहीं, लिखा है उसका मतलब कैसा होगा? लिखा है वो तो वही लिखा है ना. इसीलिए शुरुआत में मैं कैसे आया नीरो भाई की बात में, डिस्पोजिशन इज एट्रीब्यूट नहीं, डिस्पोजिशन इज डिस्पोजिशन. तो 4:30 हुए हैं,
चाय पीना है जो लोग यहीं पे पी लिया बातें करते करते वो ठीक है. थैंक यू वेरी मच सर. एनीबडी नहीं संजय कुमार जी मैंने किसी के डाउट्स क्लियर नहीं किए. यू गेव मी अपॉर्चुनिटी टू वोकलाइज माय क्लैरिटी दैट्स ऑल एंड इफ यू एग्री टू दैट इट गिव्स मी स्ट्रेंथ कि मैं बराबर हूँ मैं अपने स्थान पे बराबर जा रहा हूँ है ना. इसीलिए हमने सेशन लिया हमने ओपन में इसीलिए क्योंकि अपने लोगों में तो सब लोग अपना अपना बराबर बोलेंगे बराबर ही बोलेंगे ना. और आई हैव टू गो टू द आउट ऑफ माय एरिया ना दैट इज व्हाई आई प्रेफर टू गो टू द एरिया ऑफ डॉक्टर तारिक जी. आई शुड बी एबल टू फेस एंड गिव माय रेफरेंसेस इन द राइट मैनर टू देयर सेटिस्फेक्शन. आई के कब से तो मोमेंटरली स्टिम्युलेशन मिलेगा लेकिन जो आपका लेक्चर था ना दैट वाज परपेचुअली स्टिम्युलेटिंग अस इन द राइट डायरेक्शन ऑफ द स्पिरिट. वो तो होना ही है ना सर जी. मैं ऐसा हूं यू लव मी और यू हेट मी यू कांट इग्नोर मी. मैं आप मुझे स्वीकार करो या स्वीकार नहीं करो लेकिन आई विल गो ऑन हॉन्टिंग यू. आप कुछ भी करोगे ना मेरे वो वाइब्रेशंस याद आएंगे क्योंकि वो वाइब्रेशंस मेरे नहीं है. ये वाइब्रेशंस मेरे नहीं है मेरे गुरु के हैं जो मैंने समझा है उनके विजडम से. तो यहाँ पे मैं अपनी क्रेडिट नहीं ले सकता. दैट इज योर हम्बलनेस. नहीं मैं आपको भी एस्केप भी नहीं होने दूंगा क्योंकि एक चाय की जो तलब थी ना वो तो आपने कहाँ गायब कर दी पता नहीं है इतना स्टिमुलेशन मिला है. आप क्या बोले सर? एक कप चाय से जितना स्टिमुलेशन मिलता है ना वो तो आपने कहाँ गायब कर दिया पता नहीं क्योंकि ये एंटायर सेशन वो सोच रहा हूँ. मैं यही बात सबको बोलता हूँ चाय छोड़ दो देन यू विल अंडरस्टैंड द रियल वीकनेस इन यू. आपके नर्व्स कितने वीक है और वहां से अपने नर्व्स को स्ट्रॉन्ग करना शुरू करो. आप चैलेंज लो चलो मैं मानूंगा ये 8 घंटे का अपना जो सफर है ना साथ में हम जो जर्नी किया ना वो सफल हो जाएगी. आज पंकज भाई नक्की करो चाय कॉफी स्टिम्युलेंट नहीं लेना है. मीन्स आप नेचुरल फॉर्म में आ जाओ. देर शुड नॉट बी एनी स्टिम्युलेंट. जितने स्टिम्युलेंट लेने पड़ते उतने आप वीक हो. वो वीकनेस से बाहर आ जाओ. टोबेको होगा दारू होगा कुछ भी होगा लेना ही पड़ता है तो छोड़ दो. और डिस्टर्बेंस में चले जाओ. डिस्कम्फर्ट में जाओगे तो रियल सिकनेस जो अंदर है ना जो आप कंपेंसेट कर रहे हैं ना वो बाहर आ जाएगा. और वो स्यूडोक्रोनिक होगा ना तो धीरे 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 डाउन हो जाएगा. कितने लोग चैलेंज दे रहे कोई बोल नहीं रहा है देखो. राजेश भाई नंबर वन. और सर अगर चाय के बिना कभी कभी चल जाता है. संजय कुमार 3. पंकज भाई 4. I've already left sir. You already left. You are yes. 20 days. यस आप प्रिकॉशियस हो वेरी गुड. हैबिट की तरह नहीं लेंगे. नहीं और बोलो सर. आई डोंट ड्रिंक ओनली चाय. देखो जीवन में मैं पीऊंगी ही नहीं वो भी गलत बात. वो भी गलत. नहीं पियो बहुत अच्छी बात है. ऑफर करेगा तो पियो. बहुत तेज बारिश हुई और बाहर घूमने गए तभी पीऊंगी बस. अरे कोई शर्त ही मत रखो लाइफ में. और कितने लोग हैं? अरे वाह तृप्ति जी वेरी गुड वेरी नाइस. बहुत अच्छा ही आ रही है. बहुत अच्छा है. सो दिस इज मिलन. यस डॉक्टर मिलन हैज ऑलरेडी डन इट. वेरी इंपॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट. दैट इज योर रेडीनेस एंड योर फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स हीलिंग योरसेल्फ.
आज हेनेमैन की डेथ एनिवर्सरी पे ये आपकी सीरियल ट्रिब्यूट है. व्हाट यू हर्ड हिम हील थाइसेल्फ, और आप इसके लिए खड़े उतरे. आई एम प्राउड ऑफ यू माय डियर कि आप लोग सच में हेनेमैन को ट्रिब्यूट देने के लिए यहाँ आए हो. एन एक्सेलेंट. और बहुत लोग ऐसे हैं उन्होंने हाथ उठाया नहीं है, लेकिन मन ही मन में नक्की किया है मैं करूंगा, मैं करूंगी, मुझे पता है ना, उनके नाम है. हाँ है. हाँ, तो इसके लिए एक स्पेशल सेशन रखेंगे कि कितने लोगों ने सचमुच सक्सेस पाया है ना. कब कभी रखे, डेढ़ महीने के बाद? बिल्कुल. हाँ, भले 10 मिनट के लिए सब लोग आके बोल देंगे कि भाई हमने छोड़ा, वी आर सक्सेसफुल और नॉट, या तो अपना अपना एक्सपीरियंस बताएंगे तो एक डेढ़ दो साल घंटा निकल जाएगा. बिल्कुल. जागृति बहन केम से आइडिया बराबर से के नहीं? Yes, let us understand the process of healing from within. चलो ठीक है. सो ये 8 घंटा मेरा तो वसूल हो गया. थैंक यू वेरी मच ग्रुप. हाँ वेरी गुड. चलो फिर हम मिलेंगे. देखो कुछ बातें ये करनी है. कुछ सजेशन आए हैं अभी एनालिसिस. पंकज भाई आप बताओ कितने लोग कितना दिनों में ऐसा सेशन चाहते हैं? मोस्टली लोग बोल रहे हैं कि महीने में एक चाहिए. वो है क्या आपका चार्ट है क्या? है शेयर करूँ क्या? हाँ शेयर करो ना. 5 मिनट सब लोग दे सकते हैं. तब तक मैं निकलता हूँ. तब तक एक बात बोलना चाहता था. हाँ, सर. हाँ. अभी जो हमारी जो टीम है ना, जो बैकग्राउंड में काम कर रही है ये पूरा सेशन को ऑर्गेनाइज करने के लिए, मैं उन सबको रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्लीज अपना वीडियो ऑन कीजिए तो सब लोग देख पाए कि ये जो सेशन ऑर्गेनाइज करने में कितने लोग अपना टाइम दे रहे हैं, अपना डेडिकेशन दे रहे हैं. आई वुड रिक्वेस्ट डॉक्टर तृप्ति बेन, डॉक्टर सुभाष भाई, जो भी टीम मेंबर में से अभी यहाँ पे प्रेजेंट है, प्लीज अपना वीडियो ऑन कीजिए. और पंकज भाई. यस सर. इवन पीपल फ्रॉम द बैच 2. यस. दे आर वेरी एक्टिवली कमिंग आउट एंड दे आल्सो वांट टू. यस. देयर कंट्रीब्यूशन टू दिस एक्टिविटी. यस सर. इफ आई एम रॉन्ग प्लीज करेक्ट. यस सर. डेफिनेटली. संजय कुमार पाटिल. यस. डॉक्टर जागृति. यस. डॉक्टर निशा. मीन्स काफी लोग चार्ज अप हो गए कि दे वॉन्ट टू टेक दिस फ्लेम अहेड. ये चार्ज दिख रहा है? Can everyone see this chart? What is this about? जरा बोलो. सर 52% लोग ये बोल रहे हैं. 40 रिस्पॉन्स है. नया क्वेश्चन जो मॉडिफाई किया था उसके बाद 40 रिस्पॉन्सेज है. उसमें से 52.5% लोग ये बोल रहे हैं कि ये वंस अ मंथ होना चाहिए. मेजोरिटी 25% बोल रहे हैं कि वंस अ वीक होना चाहिए. बाकी सब लोग जो है 1-2% है. ट्वाइस दो बार होना चाहिए मंथ में. लेकिन मेजोरिटी जो परसेंटेज गिन है वो 52 में है वंस अ मंथ, दूसरा है वंस अ वीक, वो 25%. सो आई थिंक वी रिस्पेक्ट दिस एनालिसिस एंड वी ट्राई टू वी मेक इट दैट वी मीट एटलीस्ट वंस इन अ मंथ. यस सर. यस. हां डेफिनेटली. क्या बोलते हैं? यस सर. वंस इन अ मंथ इज फाइन. ओके. एंड इट मे बी 1 डे और 2 डेज. और यूजुअली 2.5-4.5 होता है. तो कोई 4:30 के पहले प्रैक्टिस करते हैं क्या सैटरडे को? I started 5 sir. 5 to by 5 तक होते हैं. हमने 4:30 रख दिया है. ठीक है. तो 2:30 से 4:30 इसीलिए रखा है और हम 4:30 को बंद ही कर देना चाहिए. हाँ. और सेकंड क्यों चार्ट बंद कर दिया तू? और एनालिसिस क्या है? We asked the second question is should we charge for this kind of workshop or not? Achha. So 45% सबसे ज्यादा majority बोल रहे हैं कि yes. 42.5 बोल रहे हैं कि maybe. और 12.5 बोल रहे हैं कि नहीं. नहीं होते.
और दूसरा क्वेश्चन था व्हाट शुड वी चार्ज फॉर द दिस काइंड ऑफ वर्कशॉप इफ यू थिंक वी शुड चार्ज. ओके, जिन लोगों ने चार्ज का यस बोला था उन लोगों ने रिस्पॉन्ड किया है कि मिनिमम चार्ज शुड बी 200. 51.7% बोल रहे हैं कि चार्ज कम से कम 200 होने चाहिए. उसके बाद 24% बोल रहे हैं कि कम से कम 500 होने चाहिए. 10% लोग बोल रहे हैं कम से कम 300 होने चाहिए. और 6.9 बोल रहे हैं कि मोर देन दिस, जो हमने 1000 मैक्सिमम रखा था उससे भी ज़्यादा होना चाहिए. ये एनालिसिस था, वो तीन क्वेश्चन जो लास्ट में रखे थे. पंकज भाई, इट शुड नॉट बी द व्हाटएवर वर्ड्स दे आर टेकिंग होम. मैं ये लोगों से बात करके मुझे तो बहुत कुछ मिला है. व्हाटएवर इज अफोर्डेबल एंड रीजनेबल वैसे रखना चाहिए. दैट इज द आइडिया, इज टू मीट एक्सपेंसेस और ये एक्टिविटी चलती रहे. यस सर, है ना. वैसे आप यदि चार्ज करना होगा, you first give a thought ki whether we can meet the expenses, then there is no need to charge. Okay. But if you cannot meet the expenses or a regular activity hai, kyunki hum yadi regular activity kar rahe hai na, to Zoom ka ek saal ka hi lakh rupaye ke upar kharcha aa jata hai. Barabar. But we work out on this and then we find out what is the better solution. Nahi, lakh rupiya to nahi aayega, kam aayega na. Lakh rupiya aayega. Depends on kaun sa room purchase karte hain sir. Huh? Depends on kaun sa room purchase karte hain. Haan, room ke hisab, because facilities ke hisab se hota hai. Point kya hai ki we need more rooms for the interactive sessions. Isliye we need that facility. That will work out, never mind. But the people have given us the guidelines that how it should be. It should be at least once in a month. Yes. So we work on that. Ek mahine mein hota hai ki ded mahine mein hota hai, that will work out. Kyunki abhi jaise unlock hona hote rahega na, situation hamare samne aate jayega. Aur charges bhi yadi zarurat hogi to aisa rakho which is affordable. Yes sir. ये गूगल वाले और रिलायंस वालों ने भी अब ऐसा सेशन, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वाला सेशन शुरू किया है. राजेश भाई, फैसिलिटीज अवेलेबल इन प्लेंट मेनी एंड मेनी प्लेटफॉर्म्स आर गिविंग ऑफरिंग यस फ्री ऑफ चार्ज फॉर 100 पार्टिसिपेंट. यस, वी नीड सर्टेन फैसिलिटी, वी नीड अ रूम फैसिलिटी. सबके फीचर्स चेक किए थे लेकिन सबसे स्मूथ ये Zoom पड़ रहा है. हमें फीचर्स जो चाहिए, इंटरफेस चाहिए और जो स्मूथनेस चाहिए फंक्शनिंग में. आपका वॉइस इंटरप्ट ना होना चाहिए, आपका प्रेजेंटेशन नहीं, वीडियो नहीं होना चाहिए. इकोस बहुत आते हैं दूसरे एप्लीकेशंस में. Zoom में एक ही दिक्कत है, एक ही ड्रॉबैक है कि इफ योर डिवाइस इज रूटेड तो आपका सब डेटा, मतलब वो जो नेट बैंकिंग वाला, पासवर्ड वाला सब कुछ होता है. वो इश्यू था, मैं मानता हूँ, लेकिन अभी जो व्हाट यू आर यूजिंग इज द नेक्स्ट वर्जन. ओके, वेयर दे से दे हैव मोर सिक्योर थिंग. यस सर, इसमें क्या है, डोंट अलाउ एवरीबॉडी टू एंटर इन द रूम. देयर इज अ रजिस्ट्रेशन कर लेते, रजिस्ट्रेशन के हिसाब से ही लोगों को एंटर होने देते हैं. तो गलत आदमी अंदर आ गया, एंटर हुआ, देन यू कैन एक्सेस द मैटर ना. बाकी तो nothing is safe on the net. Everything can be hacked. That is true. But if you find some better platform, we can shift to another. We have other platform also, Easy Talks. Lekin Easy Talks mein ye sab facility abhi hamare paas nahi hai. That is also paid, but we are just holding on. We are not using it. Aur kuch analysis mein kuch bolna hai, Pankaj? Sir, I wanted to say, change the timing instead of 4:30 to 4, sir. That is better time. Okay, noted. We'll work out on that, Pankaj bhai. See if it can be done. Yes, sir. Kya hota hai, a lot of people are working in the morning, so their practice being a Saturday, so many times is extended. Yes. Abhi ek din nahi khaya to kya hota hai, Pankaj bhai? Jab session ke time kha lena, bas. We'll work out on that. Jagrati Bhai.
મુંબઈ માં લોકડાઉન ની શું સ્થિતિ છે સર? મુંબઈ માં કર્ફ્યુ છે સાહેબ. ઓકે, યુ કેન નોટ મૂવ બિયોન્ડ 2 કિલોમીટર્સ. ઓકે, અનલેસ યુ આર હેવિંગ અ મેડિકલ ઇમરજન્સી ઓર યુ આર ઓન ધ જોબ. એન્ડ ઓલ ધ શોપ્સ હેવ ટુ બી ક્લોઝ ડાઉન આફ્ટર 5 o'clock. ઓહ, 5 o'clock ઇન ધ ઇવનિંગ. એન્ડ યુ કાન્ટ મૂવ આઉટ ઓન ધ રોડ આફ્ટર 9 o'clock ઇન ધ નાઇટ. ઓકે, so it is very good they are controlling the situation because otherwise going rampant. Yes. Okay, so everybody, yeah, bye sir. ये किसी को जाने का मन नहीं होता है देखो. सही बात. अच्छा पंकज भाई, anybody who was on the YouTube and any contribution from there? How many people were there on the YouTube? So total 24 the. So any contribution from them? Nahi, sab logo ne bola hai ki thank you very much for the nice and practical, very practical explanation. Dr. Ramesh Kotoch Katoch wahan pe the. Acha. Dr. Kanchan Rajpal, Dr. Aati Shukla, Dr. Bhavna Rodriguez, Dr. Jaypai, Dr. Gauri Nandana. So almost 100 people participated directly or indirectly in the today's discussion, and usually such discussions, 100 people coming forward for the discussion is something I consider is a very encouraging response. So sirf one side discussion on one side kabhi discussion ho hi nahi sakta. One side exposition होने से अच्छा हम समझे या लड़े कुछ भी करे लेकिन let us have the interaction. Yes sir. है ना सर, ये पंकज भाई के साथ आज दोपहर को यही बात हुई थी कि ये सेमिनार वेबिनार सब जगह पर जो यूनिडायरेक्शनल पार्टिसिपेशन रहता है ना, दैट इज द बेस्ट सोर्स टू इंड्यूस नेचुरल स्लीप. तो सब लोग वो बहुत नैपिंग और बहुत सो जाते हैं बीच में, लेकिन ये जो है ना लाइव इंटरेक्शन वाला है, दैट इज द आइडियल वे टू लर्न एंड पार्टिसिपेट. बहुत मजा आता है इसमें. नहीं राजेश भाई, उसमें है ना मेरा ये हनीमून की ही काम में आया है. हनीमून ने बोला लेट इट सो रहा, ये तो तारीख की तो जगाओ तो किसी को सोने मत दो धाम में. सही बात है. ठीक है ना, तो सब वर्बली बोलते हैं या नॉन वर्बली, लेकिन हर लोग बोलते तो है. तारिक जी कुछ कहना है अभी बिफोर वी क्लोज? एक्सीलेंट सर, A1 A+ सर, नथिंग टू बी नीड टू बी सेड सर. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you. Okay. हमारे साथ एक प्रिंसिपल भी थे होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज के. कौन? गांधीनगर में कॉलेज है क्या? हाँ सर है. हाँ तो उसका सिंबल आया था. आया था. हाँ. देखते हैं अभी. और किसी ने कुछ फीडबैक देना है केस के बारे में, क्लोजिंग सेशन के बारे में, सेशंस के बारे में? दे दो अल्लाह के नाम पे दे दो. बोलो बोलो भाई. जागृति बहन, जागृति शाह, मुझे बोलना था. बोलो मुझे बोलना था. बोलो सर. सर ये आइडिया बहुत अच्छा रहा आज का क्वेश्चन आंसर सेशन का, और जो डाउट्स थे उसको क्लियर करने का बहुत अच्छा मौका था. तो इस तरीके के सेशंस और भी आप रखिएगा, जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे तो डाउट्स क्लियर होते जाएंगे. सुनीता जी क्या होगा मालूम है, 2 या 3 सेशन के बाद बोलेंगे ये कंक्लूडिंग सेशन जरूरी नहीं है हमें. नहीं सर ये जरूरी है. कितने हो सकते कि हमारे में क्या, हम लोग क्या डस्ट भी नहीं, क्या भर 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 के डाउट्स पड़े. अगर ये रिस्पॉन्स आए ना सर रहेंगे ना,
तो बात सब सॉल्व हो जाएगी. उसके बाद केस डिस्कशन जो होगा ना उसकी क्वालिटी देखो आप. सब अगर ये रिस्पॉन्स आए ना कि एसोसिएशन कम करो तो मान लीजिए कि हमारा सेशन सक्सेसफुल है. कम करो क्योंकि हमें बहुत पढ़ना है, पढ़ने के बाद सेशन में आना है. हाँ, ये सेशन ही करते रहिए क्या हम. हाँ. करेंगे अभी मालूम पड़ गया, मालूम पड़ गया भाई, बाय बाय है ना. है ना, इतनी क्लैरिटी आ जाए कि कंफ्यूजन को कोई पॉइंट ही नहीं रहे, कोई डिस्कशन को कोई अवकाश ही नहीं रहे. देयर इज नथिंग मच टू डिस्कस क्योंकि सक्सेस हर घर की स्टोरी होने लगेगी ना, तो सक्सेस ढूंढना ही नहीं जाने पड़ेगा. राइट. आज पंकज भाई ने ओपनिंग बैट्स में बैटिंग भी वही की और क्लोजिंग बैटिंग भी वही कर रहे हैं. ठीक है, चलो मिलेंगे, मिलते रहेंगे. बाय बाय. थैंक यू वेरी मच सर. थैंक यू एवरीवन. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू टीम. थैंक यू सर. Thank you. Hello. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, everyone. Thank you, sir. Thank you, everyone. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. तो अभी सेशन कम कर देना सर. थैंक यू बोलने के बाद कोई मीटिंग लीव नहीं कर रहा है सर, इसका क्या सॉल्यूशन है? नहीं, धीरे धीरे मैं कर दूंगा अभी. सर सेशन अभी कम कर देना. अभी तो ये नहीं तो ये चलता ही रहेगा. अरे हर वीक नहीं बोला ना, इसलिए हर महीने बोला यार. ये क्या मिलना एक पार्टी है, लेट द पार्टी गो ऑन. ओके. सैटरडे संडे रहेगा ना, मतलब एवरी मंथ सैटरडे संडे या सिंगल डे? नहीं नहीं, सैटरडे रहेगा, केस पूरा नहीं हुआ तो संडे करेंगे. ओके ओके. वो तो ग्रुप के ऊपर है ना. Okay. जैसे जैसे इश्यूज कम होते जाएंगे ना तो सेम केस विल टेक लेस टाइम. राइट. फिर एक ही दिन में दो केस भी हो सकते हैं.